हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ हैप्पी चिप। आज मेरे साथ हैं इरम रहमान, हु हैपन्स टू बी अ कंटेंट क्रिएटर ऑन इंस्टाग्राम एंड आई थिंक यूट्यूब एज वेल। यस यूट्यूब एज वेल। बट द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट अबाउट हर कंटेंट इज दैट शी टॉक्स अबाउट पेरेंटिंग इन अ वे दैट मोस्ट पीपल डोंट, एटलीस्ट नॉट इन पाकिस्तान। सो हर पैशन फॉर टॉकिंग अबाउट पेरेंटिंग, हाउ इट हैपन एंड वाई इट्स इंपॉर्टेंट, वील टॉक अबाउट दैट। And we will also discuss parenting because I think ये ऐसा topic है which is the need of the hour. And motherhood, of course. So it's relatable for a lot of people. And I am, you know, looking at her content and everything that she's talked about. I can guarantee that it's going to be very insightful with a lot of learning. Inshallah. Before we get into that, you're also a dentist. Yes. Yes. So are you practicing or no? No, I'm not practicing right now. Okay. My daughter just turned 3.5 years old. She's going to start her school in August. And then I'll start with dentistry part. But right now I just wanted to be, like, it's my choice to be a stay-at-home mother. So you're but on a hiatus from dentistry. Right. So aapko motherhood mein kitne saal ho gaye? Okay, so I was 25 when I had my first baby, Numair. He is now, mashallah, 6 years old. Acha, mashallah. And my daughter is 3.5 years old. I think it's been, now I'm 31. So it's been 6 years. 6 years. 6 years of experience about parenting and being a mother. And raising my two kids is basically what I'm doing. Okay, so why did you think that, you know, this is something that you wanted to talk about in your content? Parenting ke upar aapne baat karne ka kyun socha? Aapke koi personal experiences the ya kya? Basically, I was 25 when I had Numair. For like, when I became a mother, I was struggling with a lot of things. And we had those Facebook groups where, you know, people ask questions and then there is a list of mothers, they are commenting and they're telling you ke acha aap ye karke dekh le, and you know, you're lost, you don't know what to do. Your parents are telling you something and then your in-laws are telling you something and there is a khichdi going on and you're not like aapko surety nahi milti ki aapko kya karna chahiye and you're so new to it, right? You nobody to guide you properly. Even aap dekhein breastfeeding par 9 months hamari appointments hoti hai and no gynecologist will guide you about that. Like that's very basic. They can even, you know, ek YouTube link de dein ya ek kuch de dein ki मदर्स अपने आप को खुद एजुकेट कर लें एंड नाउ यू हैव अ बेबी इन योर हैंड एंड यू डोंट नो हाउ टू लाइक इट्स लाइक सुपर बेसिक ये तो पता होना चाहिए ना लैक्टेशन कंसल्टेंट फिर आप ढूंढ रहे हैं और आप सब कुछ कर रहे हैं इट शुड बी पार्ट ऑफ द प्रोसेस जस्ट एज नॉर्मल कि एक गायनेकोलॉजिस्ट इसमें पार्ट ऑफ द प्रोसेस है उसका लैक्टेशन कंसल्टेंट भी पार्ट ऑफ द प्रोसेस होना चाहिए ताकि यू नो एटलीस्ट जब बच्चा गोद में है तो आपको पता है लाइक आपको क्या करना है इंस्टेड ऑफ यू नो यूर गूगलिंग अबाउट इट एंड यूर आस्किंग पीपल एंड यूर जस्ट लॉस्ट तो मुझे लगा कि वो बहुत चीज़ मिसिंग थी मेरी लाइफ में जब मेरा बेटा हुआ उसके बाद When my son turned 3 for the very first time, I was introduced to this concept of positive parenting. Achha. Can you imagine? उससे पहले मुझे समझ नहीं आता था कि मैं सख्ती कर रही हूँ तो I am guilty. अगर मैं ज़्यादा उसको lenient हूँ तो everybody is telling me अच्छा तुम ख़राब कर दोगी ये बच्चा ख़राब हो जाएगा ये बच्चा spoil हो जाएगा या आप बहुत सख्त हो you know या आप बहुत soft हो नहीं मतलब मुझे समझ नहीं आता था कि you know अगर ज़रा सी भी सख्ती करूँ ज़रा सा भी डांट रूँ तो it's the guilt at the end of the day कि you know इतना सा बच्चा है और मैंने डांट दिया अगर मैं नहीं डांट रही तो फिर सबका रिएक्शन आ रहा है कि वो जंप कर रहा है या वो पानी स्पल कर रहा है या वो कुछ कर रहा है तो यू आर नॉट डूइंग एनीथिंग अबाउट इट तो माय सन वाज ऑलरेडी 3 एंड यू नो मुझे इतना अफसोस होता है उस चीज़ का कि उससे पहले मुझे पता ही नहीं था अबाउट दिस एंड राइट नाउ अभी लाइक अभी मैं ये ब्लॉग कर रही हूँ आफ्टर मतलब मेरा बेटा अब 6 साल का है आफ्टर 3 ईयर्स अभी भी लाइक डेली बेसिस पे हमने मुझे इतने मैसेजेस आते हैं पीपल आर टेलिंग मी कि हमें पता ही नहीं था पाकिस्तानी मदर्स को बहुत सारी खैर माशाल्लाह हमारी पढ़ी लिखी माएँ भी हैं उनको भी नहीं पता होता मी बीइंग अ डेंटिस्ट आई डेंट नो ना मुझे पोस्टमार्टम डिप्रेशन के बारे में पता था ना मुझे इसके पॉजिटिव डिसिप्लिन के बारे में पता था तो हमें नहीं पता होती चीज़ें एंड व्हेन आई स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट इट तो मुझे बहुत सारे सवाल डेली बेसिस पर आने लगे एंड देन आई स्टार्टेड यू नो वर्किंग ऑन दैट ओनली पहले तो मैं एक्सप्लोर करी थी कि मुझे क्या करना है फिर मुझे लगा कि एक एजुकेशनल सॉर्ट ऑफ इंफॉर्मेशन सॉर्ट ऑफ टाइप कुछ होना चाहिए जिससे हमारी मदर्स को पता चले कि डिसिप्लिन का तरीका क्या होना चाहिए कि आपने सख्ती भी नहीं करनी और आपने
लीनियंट भी नहीं रहना और फिर भी बच्चा आपका बात सुने, अच्छा। ऐसी कोऑपरेशन आप कैसे गेन कर सकते अच्छा, हैं अच्छा अच्छा तो उसमें रूट ये होती है पॉजिटिव डिसिप्लिन का, अगर मैं आपको थोड़ा सा बताऊं, द फर्स्ट थिंग दैट यू नीड टू डू इज अनकंडीशनल लव। अब सवाल ये है कि डू वी लव आवर किड्स अनकंडीशनली? यस वी डू, इवन इफ दे आर नॉट बिहेविंग वेल। अगर वो बिल्कुल पूरे दिन में हमारी एक भी बात नहीं सुने ना, फिर भी अनकंडीशनल लव तो होता ही है। बट डू दे नो दैट? बट हम क्या करते हैं कि हम बात करना छोड़ देते हैं, या हम सख्ती करते हैं, या हम कोई ऐसी चीज़ करते हैं कि उनको पता चले, यू नो, कि मैं नाराज़ हूँ, कि उनका रिएक्शन आए। तो अनकंडीशनल लव जो है ना, वो हमने डिसकंटिन्यू नहीं करना, चाहे बच्चा कितना भी बिहेवियर ख़राब दे रहा है ना, क्योंकि आप तो पेरेंट है ना। इससे क्या होता है, बच्चा ये समझता है कि जब मैं अच्छा बिहेव कर रहा हूँ देयर इज़ लव, और जब मेरा बिहेवियर ख़राब होता है तो there is no love. So there's no love. Even if, when we do love our kids unconditionally, but they don't know that. But because we stop expressing yes, it we're, when we're mad. Showing them, we're showing them that no, we don't love no, you. No, I'm mad at you. Yeah. I'm not we, talking to you. We only love you when you're good to when us. When you're good to us. So ye phir kya hota hai ki future mein jab unke relationships bante hain, तो ये चीज़ें फिर ट्रबल करती हैं। अच्छा। ये पेरेंटिंग एजुकेशन इसलिए ज़रूरी है कि सबका चाइल्डहुड ट्रॉमा है, हमारी जनरेशन बहुत मेस्ड अप है, और उसका उसकी वजह यही है कि इट्स रूटेड टू आवर चाइल्डहुड। राइट, ठीक है, किसी की बुलिंग है, किसी का कुछ है, किसी का क्या है, लेकिन मसला ये है कि पुअर पेरेंटिंग इसलिए भी थी कि पेरेंट्स को पता ही नहीं था। जैसे कि आजकल की जनरेशन को अगर नहीं पता तो व्हाट यू एक्सपेक्ट, उनके खैर अपने इश्यूज़ थे, वी नॉट ब्लेम देम, बट अगैन वही बात है कि एजुकेशन इसलिए ज़रूरी है कि अगली जनरेशन बच जाए, जो टॉन्ट्स हैं। या एंड वी हैव टू टेक द रिस्पांसिबिलिटी ऑफ ब्रेकिंग दैट साइकिल। बिल्कुल बिल्कुल, अगर आपको डांट पड़ी है, आपको बुली किया गया है, आपको किसी ने गोरा काला ये सारी चीज़ें बातें आपने रिश्तेदारों से सुनी है, तो आपकी रिस्पांसिबिलिटी है कि वो आप उसको आगे ना लेके जाए। एंड यू नो व्हाट, इसका सबसे बड़ा मसला ये है कि ये जो पैटर्न है ना, ये कहने को आसान है पर ये ब्रेक नहीं होता। पॉजिटिव डिसिप्लिन पे जब व्हेन आई स्टार्टेड रीडिंग अबाउट इट, आई स्टार्टेड लर्निंग अबाउट इट, अच्छा नाउ आई नो एवरीथिंग, मैंने दिन रात लगाए, मैंने पॉडकास्ट सुनी, मैंने नोट्स बनाए, बुक्स पढ़ी, मैंने सब कुछ कर लिया। बट यू नो, एजुकेटिंग योर सेल्फ इज़ वन थिंग, इम्प्लीमेंटिंग इज़ अनदर थिंग, बिकॉज वो सिस्टम जो है ना सारा, it's very deep rooted, so you have to delete a lot of things. Yeah, basically it's not just about learning, it's also it's unlearning. Yeah, exactly. Yeah. So deleting part was also a tough, kyunki puri zindagi aapko ek cheez sikhai batai jati hai aur aap dekhte hain aur aap experience karte hain, and you tend to do what was done with you. It comes naturally. Yeah, it comes naturally. Yeah, to bahut sari cheeze hai, jaise ki ladke ho ke kyun ro rahe ho, ya is kisam ke jo jumle hai na, ye humne itne bachpan se sune hote hain aas paas ya jo bhi, और ये भी रियलाइजेशन नहीं होती कि वो लड़की है, उसको नहीं मारो या उसको आराम से करो, कितनी डैमेजिंग है। हाँ, हम रियलाइज ही नहीं करते ना। और अब पता चलता है, लाइक एट द एज ऑफ 31, मतलब अब जब पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ, अब पता चल रहा है कि कहाँ प्रॉब्लम थी। तो अब इसलिए पता है कि वो प्रॉब्लम आगे नहीं देनी, ताकि उनको, मैं यही बता रही हूँ कि रिलेशनशिप्स में बहुत ज़्यादा मसले आते हैं, क्योंकि फिर वो अपने पार्टनर से ना वही पैटर्न्स एक्सपेक्ट करते हैं। जैसे कि अगर, मतलब उनके फ्यूचर रिलेशनशिप, हाँ, उनके अच्छा। फ्यूचर रिलेशनशिप्स, आपका चाइल्डहुड का जो भी रिलेशनशिप होता है ना अपने पेरेंट्स के साथ, वो आपके फ्यूचर रिलेशनशिप्स में डिफाइन बहुत करता है, रिफ्लेक्ट, लाइक मैं तो कहूँगी कि बहुत बनाता है आपके फ्यूचर रिलेशनशिप्स को। अगर माँ जो है केयर टेकर, वही मैंने जो आपसे बात की कि अनकंडीशनल लव आ रहा है और जा रहा है, डिपेंड्स ऑन द पर्सनस बिहेवियर, और सख्ती का भी यही होगा कि फिर वो बच्चा ये समझेगा कि अगर मैं ज़रा सा वो कर रहा हूँ तो यू नो सख्ती आ जाती है बिहेवियर में, या माँ डांट भी रही है, या माँ हिटिंग भी बहुत कॉमन है पाकिस्तान में अगर आप देखें। हाँ, तो मुझे लगा दो बस, दो थप्पड़ लगा दो। हाँ, सही है। दिस इज़ द पेट जुमला कि स्पेशली अगर लड़का है, लड़के ऐसे, मैंने तो ये भी सुना लड़के ऐसे ठीक नहीं होते। आई एम फ्रॉम अ पंजाबी जॉइंट फैमिली, आई वॉज रेज इन अ पंजाबी जॉइंट फैमिली। अच्छा। तो लड़के तो ठीक ही नहीं होते, मतलब इसको दो लगाने पड़ेंगे तो ठीक हो गए, तो कब तक, मतलब आप जो कंट्रोल कर लेंगे, ठीक है आप दो थप्पड़ लगा लेंगे, बच्चा आपकी बात सुनेगा, आराम से बैठ जाएगा, लेकिन ये कंट्रोल आप कब तक कर लेंगे? 13 ईयर्स ओल्ड, 14 ईयर्स ओल्ड, 18 ईयर्स ओल्ड, कंट्रोल जो है ना वो चला जाता है। हाँ, आप इसमें, मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि जो दिस इज समथिंग दैट आई फर्मली जेन्युइनली बिलीव, नॉट जस्ट इन पेरेंटिंग, पेरेंटिंग में तो 100%, बट जनरली मुझे लगता है कि कभी भी किसी को पनिश, शेम या गिल्ट से आप उनके लिए जेन्युइन चेंज नहीं ला सकते। बिल्कुल। वो सिर्फ सुपरफिशियल चेंज होता है, जिसमें वही बात है कि जब वो बड़ा हो जाएगा तो इवेंचुअली इट्स नॉट समथिंग दैट ही ट्रूली लर्न्ड और चेंज्ड इनसाइड। इट वाज जस्ट कि एज लॉन्ग एज ही वाज इन योर कंट्रोल, ही पुट अप अ बिहेवियर, बिकॉज अदरवाइज देयर वर कॉन्सिक्वेंसेस, बिकॉज ही इज डिपेंडेंट ऑन यू। या बट फॉर ट्रू चेंज यू नीड टू एम्पैथाइज। बिल्कुल। जो ट्रू चेंज होता है,
understand how you feel. I understand. बिल्कुल. Empathy से, love से change आता है. बिल्कुल. कभी भी shame और guilt से. तो this is what positive parenting is. This is what positive is. You have to like आपने बच्चे को love दे. Unconditional love is the like पहली चीज. ठीक है. उसके बाद आपने respect. वही फिर यही है कि abuse या insult ये आपने minus कर देना है. Punishment आपने minus कर देनी है कि आप कुछ भी उससे पानी गिर गया या कुछ हो गया है तो आपने सबसे पहले आपको ये समझने की जरूरत है कि बच्चे का ब्रेन अभी डेवलपिंग स्टेजेस में है. आप एडल्ट हैं, आपने मॉडल करना है बिहेवियर, डेमोंस्ट्रेट. हम क्या करते हैं, बच्चे से पानी गिर गया हम चीख रहे हैं, हम अपना काम लूज कर देते हैं. तो मैं ये कहती हूँ कि एक जब बच्चा बॉर्न हुआ है ना तो आपने पॉजिटिव पेरेंटिंग में जो सारा काम है ना पेरेंट का, वो ये है कि उसके आसपास के माहौल को खूबसूरत बना दे. आपने नमाज पढ़ानी है, आप नमाज पढ़ने लग जाएं. आपने आहिस्ता बुलवाना है, आप आहिस्ता बोलने लग जाएं. हम बच्चा क्या लैंग्वेज सीखता है जो घर में बोली जाती है, तो वो ऑटोमेटिकली वो सारी चीज़ें करेगा जो आपकी वैल्यूज़ हैं. आपने बस मसला ये है कि मैं क्या चाहती हूँ कि मैं चीखूँ, मुझे गुस्सा आ रहा है मैं चीखूं, वो आवाज़ ऊंची ना करे. मैं फिंगर पॉइंट करूं लेकिन वो मेरे पे फिंगर पॉइंट नहीं कर सकता है. क्यों? क्योंकि मैं अथॉरिटी में हूँ, मेरी अथॉरिटी है. तो भाई आप, आपको पता है जो थोड़े से बड़े बच्चे होते हैं उनके पेरेंट्स ये भी जुमला यूज़ करते हैं कि आप मेरे घर में रहते हो, आप मेरी कार यूज़ करते हो एंड यू आर नॉट लिसनिंग टू मी. मतलब आप अपना अथॉरिटी रखते हैं ना, तो ये बात प्यार से तो नहीं हुई ना. तो फिर कंट्रोल तो चला जाता है विद टाइम. अगर आपका बच्चा 14 साल तक डर गया है, 18 साल तक डर गया है, जैसे ही बच्चा इंडिपेंडेंट होगा और वो आपकी कोई बात नहीं सुनेगा एंड ही विल यू नो डिस्टेंस पे चला जाएगा. क्योंकि जब उसको ज़रूरत थी आपकी, जब आपको बात सुननी चाहिए थी तब आपने बात नहीं सुनी, और अब जब आप चाहते हैं कि वो आपकी बात सुने, आपसे बात करे, तो अब वो नहीं चाहता कि वो आपके पास बैठे ही आपसे बात, बिकॉज देर इज़ नो कनेक्शन. कनेक्शन कम्स बिफोर करेक्शन. जो भी मेरे पास आता है सवाल कि हमारे बच्चे बिल्कुल बात नहीं सुनते और बदतमीज़ हैं और ये हैं और वो हैं, चीज़ें उठा के फेंक रहे हैं और छोटे बहन भाइयों को मारते हैं और अब ऐसे बिहेवियर पे हम चीखें चिल्लाएं ना तो और क्या करें. तो मैं, मेरी एक वीडियो भी इस पर कि मैं कहती हूँ कि ये जो ब्लैंक पेपर होता है ना, अल्लाह हमें वो देता है. उस पर मैं अब कुछ लिख के कहूँ कि मेरी राइटिंग कितनी गंदी है, तो इट्स योर तरबियत. तो आपने ख़ुद आहिस्ता बोलना है, आपने ख़ुद जब आप, आपकी जैसे ताल्लुकात हैं अपने बहन भाइयों से, अपने इन लॉज से, जिससे भी, जब कोई कुछ करता है ना तो बच्चा मेरी तरफ देख रहा है कि मेरी माँ का क्या रिएक्शन है. मैं अगर किसी को खाना खिला रही हूँ तो वो बच्चा देख रहा है. ठीक है, अगर मैं किसी से ऊंचा बात कर रही हूँ किसी भी अपनी हेल्प, हाउस हेल्प से, तो वो कैटेगरी नहीं बनाएगा कि अच्छा ये हुआ था तो माँ ने इसलिए डांटा. ही विल जस्ट यू नो थिंक कि इट्स ओके, इट्स फाइन, यू कैन डू इट, इट्स एक्सेप्टेबल बिकॉज माई मदर इज़ डूइंग इट. A lot of things become acceptable because we see our parents doing it. ठीक है ना, हमारे लिए, बच्चे के लिए उसका right और उसका wrong उसके माँ बाप बनाते हैं for a very long time. जो वो देखता है वो उसको normal समझता है. अगर आप चीख चलाओगे तो उसके लिए चीखना चलाना is a normal thing. आप मतलब फिर कह रहे हो कि वो ऊंची आवाज में, तो वो तो इसी घर के टोन आप सेट करते हैं. जो अब्यूज्ड होते हैं वही अब्यूजर्स बनते हैं, क्योंकि जब वो अब्यूज्ड होते हैं तो उनको नॉर्मल लगती है चीज. बिल्कुल. आप देखें बच्चे प्ले डेट्स पे, या अभी तो खैर आपका एक्सपीरियंस नहीं होगा, बट प्ले डेट्स पे या बर्थडे पार्टीज पे मैं देखती हूँ कि अ लॉट ऑफ किड्स हिट. हिटिंग इज़ ए नॉर्मल फेज, बच्चे वो एक्सप्लोर करके आगे बढ़ते हैं. ठीक है, एक सर्टेन एज पे बच्चा खींचता है माँ के बाल. आप देख, यंग बच्चे जो होते हैं लाइक 7-8 months में दिस स्टार्ट पुलिंग योर हेयर और कुछ, तो उसमें हमें हैंडल नहीं करना आ रहा होता ना. हमारा क्या सबसे पहला जो नो. अच्छा, पहली चीज़ ये कि आपने नो नहीं करना, आपने उसको अल्टरनेट बताना है. अगर बच्चा पानी स्पिल कर रहा है तो वो करके देख रहा है कि अच्छा, इट्स एक्चुअली एक्सपेरिमेंटेशन एंड एक्सप्लोरेशन. आल्सो बच्चे को नहीं पता कि बच्चे को अटेंशन चाहिए, उसको नहीं पता कि वो पॉजिटिव अटेंशन है या वो नेगेटिव अटेंशन है. अगर छोटा बच्चा पानी गिरा रहा है ना और आप फौरन उसकी तरफ मुतवज्जा हो गए तो वो गिराता रहेगा. आपको इग्नोर करना है नेगेटिव बिहेवियर. अब ये होता है कि मेहमान घर में है और वो कोई चीज़ फेंक रहा है या कुछ कर रहा है, वो तो अटेंशन के लिए कर रहा है और उसको अटेंशन मिल जाती है फौरन, क्योंकि सब कहते हैं ओ स्टॉप, डोंट डू दैट, या नहीं करो या जो भी, तो उसका मकसद तो पूरा हो रहा है, तो वो तो ही कीप डूइंग इट. दैट्स एक्चुअली मोर एनकरेजिंग. और हम क्या करते हैं कि हम कहते हैं कि मैं मना कर रही हूँ और मैंने 10 दफ़ा मना करा है, देखो फिर भी ऐसे कर रहा है, एंड नाउ यू नो आई हैव द राइट टू हिट या स्क्रीम. तो आपने मना किया, आपने एक्सप्लेन नहीं किया. अब मैं जिस तरह कहती हूँ कि बच्चा पानी गिरा तो आपने ये नहीं कहना कि नहीं गिराना, आपने ये बताना कि कारपेट वेट होगा या स्मेल आएगी या टॉवल गंदा हो जाएगा. यू नो एक्सप्लेन कोई नहीं करता, हम सिर्फ मना करते हैं और अपना काम कहते हैं. बस 10 दफ़ा मना कर दिया, अब तो
और कैसे मना करें या कितना मना करें. सो दिस इज़ वाई आई थिंक इट्स इम्पॉर्टेंट दैट वी एजुकेट आवर मदर्स कि बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आई थिंक कि माँ को, बिकॉज इन दी एंड अगर उसको पता ही नहीं है माँ बेचारी को तो वो फिर जान पूछ के तो नहीं करी ना, बट शी विल जस्ट डू डैमेज, डैमेज तो हो रहा है, डैमेज इज बीइंग डन. और वो फिर होता रहेगा, जो घर पर मार खा रहे हैं अगेन, जो तकलीफ में होते हैं वो तकलीफ देते हैं, वही जो आपने बात की. तो सो यू सेड फर्स्ट यू सेड के अनकंडीशनल लव, देन यू सेड रिस्पेक्ट. कैन यू एलैबोरेट ऑन द रिस्पेक्ट वाला पार्ट ऑफ इट? रिस्पेक्ट, देखें आपने अपने बच्चे को ज़िंदगी में जहाँ भी पहुँचाना है ना, आपने वो इज्जत उसको आज से देनी है. ऐसा नहीं हो सकता कि मेरा बेटा बैठा हुआ है और मेरी बहन और मैं कहूँ उठो बाहर जाओ. मतलब आप ये बात आराम से भी तो कह सकते ना कि बेटा ज़रा खड़े हो जाओ या खाला को जगह दे दो. मैं आई वेंट टू द पासपोर्ट ऑफिस और एंट्रेंस पर बिल्कुल हम बैठे हुए थे, मी एंड माई सन वॉज सिटिंग विद मी. अब यू नो बहुत सारी जगह खाली भी थी, ऐसा नहीं था कि कोई सीट नहीं थी, बट लाइक लिटरली आई हैव टू टेल फोर पीपल कि ही इज़ सिटिंग एंड ही इज़ अ किड, यू नो दे कम एंड दे से खड़े हो बेटा जगह दे दो, और जगह खाली भी है, आप आगे जाके देख तो लेना. बच्चे को लोग इसी तरह समझते हैं कि यू नो बच्चा है तो इज्जत के रिस्पेक्ट तो देने से मिलती है ना, तो आपने... वो हमारे कल्चर में ना कि रिस्पेक्ट सिर्फ बड़ों के लिए, which exactly. is respect for all. बिल्कुल yeah. आप तू तड़ाक से बात कर लें, आप ऊंचा बात कर लें, आप जिस तरह बिहेव कर लें, और अपॉलोजी अगर मैं समझती हूँ बिल्कुल हम इंसान हैं, हम बहुत सारी चीज़ों से गुजर रहे होते हैं, स्पेशली वर्किंग मदर्स जो हैं हमारी, स्टे एट होम मदर्स जो हैं, सबकी कितनी स्ट्रगल्स होती हैं. तो इट्स ओके अगर वंस इन अ वाइल आप कर भी दें, लेकिन माफ़ी बहुत ज़रूरी. और माफ़ी इस तरह नहीं मांगनी कि तुमने ये किया था ना इसलिए मुझे गुस्सा आ गया, नहीं मुझे गुस्सा आया और मुझे आपसे ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी, आई एम वेरी सॉरी. जेन्युइन अपॉलजी, जेन्युइन अपॉलजी, यू नो टेक द रिस्पॉन्स. और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम अपने बच्चों को सिखाएं माफ़ी मांगना. तो माफ़ी मांग कर ही माफ़ी मांगना सिखा सकते हैं. और जो हमारे कल्चर में बहुत नेगेटिव वो है कि पता नहीं सॉरी तो क्या ही समझते हैं हम, जबकि बहुत अच्छी ये एक सीख है जो हम अपने बच्चों को दे सकते हैं कि हम खुद बोल के ही सिखाएंगे ना कि माफ़ी कोई मसला नहीं है, कोई गलती हो गई just apologize, big deal. Forgiveness, teaching them forgiveness. Exactly. Asking for forgiveness and forgiving. बिल्कुल. It's important. Accepting your mistake. वो जो एक उससे ही उनका conscience भी develop होगा towards something that is wrong. It's okay to make mistakes. जैसे मैं अगर कुछ हो जाता है तो my son always tells my daughter it's okay to make mistakes because he's learned it from you. It's okay to we all make mistakes. We all make mistakes. That's what I say. Okay, it's okay. And honestly, like that, आपके बच्चों में वो एक compassion develop कर रही है बात, because वो मतलब it's okay, हो गया, गिर गया, खराब हो गया, टूट गया, तो it's fine. और चीजों को इतना वो ना करें कि अगर टॉय टूट गया है तो वो उसी का टॉय था, अगर कोई ख़राब हो गए पेंट्स तो वो उसी के पेंट थे. मैं यूजुअली स्टोरीज लगाती हूँ बच्चों के टॉय रूम की. अच्छा, टॉय रूम इज़ देयर जोन, दे कैन डू व्हाट एवर दे वांट. तो अब उस पर एक दफ़ा मैंने लगा दिया कि आई डोंट वैसे यूजुअली अलाउ दैट, मतलब अलाउ क्या, उनका अपना ही कमरा है, बट आई डोंट इनकरेज दैट इज़ द राइट वर्ड, पर उन्होंने वॉल पे कर रहे थे पेंट. बट देन इट्स, मैंने सोचा कि इट्स फाइन, इट्स देयर रूम, दे कैन डू इट. तो उस पर मुझे बहुत सारा वो आया कि ये साफ़ कौन करता है, या ये तो वॉल्स गंदी हो जाएंगी, या ये वो. मैंने कहा ठीक है, गंदी हो जाएंगी, उनका अपना कमरा, उन्होंने ही रहना है. मैं अपने कमरे में फ्रेम्स लगाती हूँ या फ्लावर्स लगाती हूँ या लैंप्स लगाती हूँ, वो मुझे आके मना नहीं करते कि अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा. तो थोड़ा सा आपको स्पेस देनी होती है, बहुत सारी चीज़ें अलाउ करनी पड़ती हैं, बहुत सारी चीज़ें मना करने के लिए. इफ़ यू आर अ पेरेंट, या यू हैव टू बेसिकली पिक एंड चूज योर बैटल्स. यू कांट टेक देयर एंटायर लाइफ अवे फ्रॉम देम कि तुम ये भी नहीं कर सकते और ये भी नहीं कर सकते. नो, यू मेक बाउंड्रीज. इट्स इंपॉर्टेंट टू मेक बाउंड्रीज, यस, बट बाउंड्रीज, राइट? दैट डजंट मीन कि आप अलाउ ही ना करो, अलाउ ही ना करो. यू से कि अच्छा इस कमरे तक. हाँ, एग्जैक्टली, इस कमरे से बाहर, या एक वॉल कर लो. हाँ, यू कैन डू इट, यस, बट यू कांट रियली जस्ट स्टील देयर फ्रीडम. हाँ, अब जिस तरह मुझे आता है कि हमारे बच्चे बिल्कुल बात नहीं सुनते, तो आप उनको पूरा दिन 10 चीजें मना कर रहे हो तो वो नहीं सुनेंगे. आप 10 चीजें हाँ करके एक चीज मना करोगे ना, तो वो बच्चा सुनेगा, उस नो का असर होगा. हाँ, कि वही मैं कह रही हूँ, आपके नो की क्रेडिबिलिटी भी तो ज्यादा है ना. बिल्कुल. आप हर वक्त ही नो कर रहे हैं तो वो फिर. प्लस आई फील है कि बहुत सारी चीजें होती हैं जिनमें आप नो आप उन चीज़ों कर रहे होते हो जिसमें बच्चे की बहुत ट्रू लर्निंग हो रही होती. बिल्कुल. है बिल्कुल, कि अगर आप उनको उन चीज़ों से रोक दोगे, मना कर दोगे, तो वो जो डिस्कवरीज कर सकेंगे. जो बेसिकली मुझे जो नो वाली चीज़ से, आई फील लाइक कि आई एम नॉट द सॉर्ट ऑफ पेरेंट हु थिंक्स के नो नहीं कहना चाहिए. नो कहना ज़रूरी है मेरे जहन में, अगेन बिकॉज दे नीड टू हैव अ कॉन्सेप्ट ऑफ बाउंड्रीज. बट ऑल्सो हर चीज़ पे नो कहना नहीं होता, इससे कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो डिस्कवर और एक्सप्लोर
करते हैं आउट ऑफ देयर क्यूरियोसिटी. आप उनको हर चीज़ से मना कर दो तो उनकी क्यूरियोसिटी ख़त्म हो जाएगी, एंड क्यूरियोसिटी इज़ लिटरली द फाउंडेशन ऑफ इंटेलिजेंस. बिल्कुल. तो जहाँ आपने बच्चों की क्यूरियोसिटी ख़त्म कर दी, वहाँ आपने उनकी पूरी क्रिएटिविटी, इमेजिनेशन, इंटेलिजेंस को आपने लिटरली डिम कर दिया. Like you're building a wall around them कि इसमें चलो. हाँ, है ना. हाँ, तो आप वो हटा दें walls. हाँ, और उसको रहने दें जैसे रहने वो बच्चा रहना अभी चाहता तो, है. अभी तो वो कर सकता है. अभी तो उसे करने दें. मतलब ये इतना important क्यों है कि शर्ट खराब ना हो. हाँ, और exactly. खेलने दो मिट्टी में. दाग तो अच्छे होते हैं. खेलने दो literally. अच्छे होते, वाकई अच्छे होते हैं. Because they learn so much from it. तुम देखो, for the very first year, it's all sensory play. They need to feel. अब लोगों को क्या लग रहा होता है कि गन मचा रहा है, गन. ये जो पाकिस्तानियों की ऑब्सेशन है, एक खाने से, एक सफाई से और एक पढ़ाई से. हाँ. मैं तो बहुत तंग हूँ पेरेंटिंग ब्लॉग बना के. हाँ. तीन सवाल. खाता नहीं है. हाँ. पढ़ता नहीं है, कपड़े गंदे करता है, हाथ गंदे करता है. मतलब उसका सेंसरी प्ले है. एक दो साल के बच्चे को ए बी सी नहीं आ रही, 1 2 3 नहीं आ रही. 2 साल का बच्चा पूरी जिंदगी उसने पढ़ना है. मतलब Relax. And you know, सीख जाएगा अपने टाइम पर. और कंपेयरिंग योर किड्स टू अदर किड्स, ये जुल्म है बहुत बड़ा. और ये अभी तक हो रहा है. हम किस सदी में आ गए हैं और अभी तक यही बातें हो रही हैं कि इतना मेरे कज़न का बच्चा है वो लिख लेता है और ये नहीं लिखता. हाँ. ये और 10 चीज़ें कर रहा होगा, आप उधर फोकस कर लें. हाँ, बेसिकली वो माइलस्टोन्स का कंपैरिजन भी होता है. चला नहीं, बोला नहीं. हाँ. अभी तक नहीं चलता, अभी तक नहीं बोलता. हाँ. अभी तक ट्रेन नहीं हुआ. हाँ. पॉटी ट्रेनिंग पे भी कंपटीशन. हाँ. लगाया हुआ है कि अच्छा ये तो इतने साल में हो गया था और ये हाँ. नहीं. हाँ. तो कंपैरिजन बिल्कुल. अभी मैंने रिसेंटली जो कहा था वो ये मेरी वीडियो थी इस पर कि एक उनका मुझे सवाल आया कि मतलब मैंने अपना प्रेगनेंसी वेट अभी तक लूज़ नहीं किया, इट्स बिन अ ईयर और सो. तो मैंने ये कहा कि फॉर 6 मंथ्स यार, मतलब शी वॉज 6 मंथ्स पोस्टमार्टम. और मैंने कहा आपको 6 मंथ्स में यू नो मतलब मैं हैरान थी कि 6 मंथ्स में आपको होश भी कैसे आ रहा है. यू नो, यू आर थिंकिंग अबाउट योर वेट एंड योर हेयर फॉल. मुझे तो होश ही नहीं था फॉर द वेरी फर्स्ट 6 मंथ्स कि मैं क्या कर रही हूँ और क्या हो रहा है. गिव योर सेल्फ सम टाइम. आप एक इंसान हैं और आपकी बॉडी बहुत बड़े चेंज से गुजरती है. 9 मंथ्स आप मेंटली बहुत कुछ बर्दाश्त कर रहे होते हैं, हार्मोनल आप क्या बर्दाश्त कर रहे हैं. उसके बाद आपकी डिलीवरी होती है. पोस्टपार्टम आप कितना कुछ, आप ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं, आप क्या आपके हालात हैं. एंड यू वरिड अबाउट योर हेयर फॉल एंड वेट, क्योंकि एक कज़न ने लूज़ कर दिया था. एक तो पहली बात ये सबकी गेनिंग टेंडेंसी भी अलग होती है और सबकी लूजिंग टेंडेंसी भी अलग होती है. कुछ लोग गेन ही नहीं करते, कुछ लोग फ़ौरन लूज़ कर देते हैं, कुछ लोग. तो मुझे लगता है इन चीज़ों के बारे में परेशान होना है तो एटलीस्ट अपने आप को 1 साल दें ताकि आपकी बॉडी रिकवर हो जाए, आपका माइंड रिकवर हो जाए, आपकी सोल रिकवर हो जाए. उसके बाद आप इन चीज़ों के बारे में सोचें. आई एग्री विद यू, क्योंकि मदरहुड जो है ना, लाइक अगर मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो पहला साल तो मुझे कुछ समझ ही नहीं आया. इट वॉज आफ्टर द फर्स्ट ईयर, आई थिंक एग्जैक्टली 11 मंथ्स, व्हेन you know my baby felt a bit easier. वो थोड़ा मुझे आसान लगने लगा in taking care of him. थोड़ा सा hands off होने लग जाता है जब बच्चा 1 साल का हो जाता है. उससे पहले तक it was so hard, especially you know like when you are working और आपका जो mom brain होता है it's so overwhelming कि जब मैं काम पर आती थी मुझे कुछ समझ ही नहीं आती. एक तो वैसे ही आपकी नींद नहीं पूरी हो रही. Exactly. उसके बाद मैंने पॉडकास्ट करनी है या मैंने शूट्स करने हैं या मैंने अपनी टीम के साथ मीटिंग्स रन करनी है. यू फील लॉस्ट टू द पॉइंट के एक अगर आपके दिमाग में एक थॉट आ रही है ना तो उसका सेंटेंस मुंह से नहीं निकलता. एंड यू फील सो डम कि मैं एक बात करने की कोशिश करी मेरे दिमाग में बट मुंह से नहीं निकल रही. एंड बिकॉज ऑफ दैट रिलेट टू इट सो मच, राइट. एंड दैट लेड टू so much low self esteem because it wasn't just I used just to feel you know stupid हम कितने मतलब dumb मैं क्या बोल रही हूँ. yeah. I went to my son's meeting और मेरी बेटी हुई थी और मुझे मतलब मुझे इतनी सारी बातें करनी थी जो मैं घर से मतलब मैं करना चाहती थी. मैंने कहा कि वो क्या सोच रही होंगी टीचर. हाँ. कि ये किस किस्म की माँ है, क्या बोलेगी, इसको कुछ पता ही नहीं है. मतलब ये she doesn't know anything and you know क्या बोल रही है. yeah. I used to feel stupid. So आपका वेट, the way you look, आपकी नींद नहीं पूरी, आपको खाना नहीं पूरा हो रहा, you're trying to breastfeed, you're trying to do your work, phir ghar ke kaam, and then on top of that feeling so dumb, it's a very difficult phase. It so is. The first year is extremely phase aap extremely difficult aur aapki jo self esteem hoti hai wohi bahut low hoti hai. And I feel like this pressure of you know having it together in the first bilkul, year it's so unrealistic. Bilkul. Aur main kehti hu ki ye social media aur ye jo media aap dekhte hain
इट्स जस्ट वन साइड ऑफ द स्टोरी. खैर ये अब तो बहुत लोग ये बात करते हैं, पर मैं ये कहती हूँ कि अगर आप देख रहे हैं कि एक मदर है, उसने वेट लूज कर दिया, हो सकता है उसने गेन ही ना किया, हो सकता है उसकी टेंडेंसी खुद ही लूज हो रहा हो, वो कुछ नहीं कर रही हो. जैसे मेरा जो होता है इट्स जस्ट बम्प एंड आई लाइक लूज इट सून आफ्टर हैविंग अ बेबी. तो यू नो हर किसी का, मैंने कुछ नहीं किया उसके बारे में, लाइक वो खुद ही लूज हो गया. ठीक है, लेकिन ये है कि फिर आप देख कर इंप्रेस हो रहे हैं कि अच्छा उसने तो फौरन लूज कर दिया. अब आपको तो नहीं पता ना, आप खाना छोड़ दें, अब वैसे ही आपकी इतनी हालत तबाह है कि आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, आप क्या बोल रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं. और यू नीड टू you know take it easy, give yourself some time to recover from that. Basically you need to be kinder to yourself, to yourself. That it's okay that you look like this or you speak like this. You have literally birthed a human being. In fact iske upar I think maine because ye to meri itni real struggle thi ki maine I think iske upar koi 2-3 podcast bhi kar chuki hu, aur meri kuch solo podcast bhi hote hain on this thing ki how challenging it is. आपका वेट और वो सब ना भी, ओनली द मॉम ब्रेन इटसेल्फ, इट इज सो डिबिलिटेटिंग कि यू कांट फंक्शन लाइक अ नॉर्मल, यू कैन नॉट, यू नो आप अपने आप को एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहे होते कि मतलब मैं तो एक पॉइंट पर मैं सोचती थी कि मतलब ये मैं हूँ, या मतलब मैं अपने आप को ही पहचान नहीं पा रहे होते. यू फील लॉस्ट, यू फील वेरी लॉस्ट. और वही लैक ऑफ अपने आप को ना पहचाना, सेल्फ आइडेंटिटी आपकी बिल्कुल लूज हो जाती है. एंड आई थिंक इट्स फाइन, गिव योरसेल्फ दैट वन ईयर, एंड आफ्टर वन ईयर व्हेन योर बेबी इज इजियर एंड यू नो हाउ टू अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग, या एंड यू आल्सो लर्न हाउ टू मैनेज योर टाइम बेटर, यू आल्सो लर्न हाउ टू टेक केयर ऑफ योर चाइल्ड मच मोर इजीली, तो फिर फिगर आउट हो जाता है. तो फर्स्ट साल में बेसिकली टेंशन नहीं, टेल योरसेल्फ इट्स योर फर्स्ट टाइम. मतलब मैं अपने बेटे को कहती हूँ कि मैंने बहुत गलतियाँ की हैं बिकॉज मैं फर्स्ट टाइम मदर बनी थी, मुझे नहीं पता था कैसे बनते हैं. आई एम लर्निंग, आई वॉज लर्निंग, आई एम स्टिल लर्निंग. तो मुझे नहीं पता था, मतलब आप जब फर्स्ट टाइम स्विमिंग गए थे तो आप डरे हुए थे, आपसे नहीं हो रहा था ना, तो मुझसे भी नहीं हो रहा था. तो यू नो टू गिव हिम दैट आइडिया कि मैं उसको कहती हूँ कि आई हैव डन मिस्टेक्स, या मुझे नहीं पता था, या मुझे नहीं आता था कि कैसे करना चाहिए, बट नाउ यू नो आई एम लर्निंग. अब वो आता भी है समटाइम्स व्हेन आई एम मेकिंग नोट्स या व्हेन आई एम रीडिंग अ बुक, तो आई टेल हिम, यू नो, कहते हैं आप क्या पढ़ रहे हैं, तो मैं उसको कहते हैं मैं मदरहुड पढ़ रही हूँ. कहते हैं तो वो पढ़ के क्या करेंगे, मैंने कहा तो फिर इट विल हेल्प मी ना इन रेजिंग यू अप इन अ यू नो बेटर पर्सन, या फिर उससे आपकी मदद होगी, मैं आपको समझाऊंगी, आप मुझे समझ आएंगे. तो हर फेज जो है ना वो मुश्किल होता है, लेकिन मुझे लगता है सबसे मुश्किल फेज वही है जो पहला साल. हाँ, कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग आपको पहले साल में कहते हैं तो मैं ये साल मुश्किल लग रहा है, तुम देखो जब उसको पाउंड लगेंगे ना, मतलब आगे भी रिलीफ का कोई वो नहीं. आई डोंट एग्री, आई थिंक फर्स्ट ईयर इज हार्ड. और मैं, मेरी जो फ्रेंड्स भी होती है, मैं उन्हें कहती हूँ कि लिसन, लाइक इट विल गेट better yeah it will get better, this is a tough time, your baby is completely new in this world, you're a completely new mom, so बेहतर हो जाएगा. एंड यू नो पता नहीं अभी, आई थिंक अभी तो खैर लड़कियां प्रिपेयर्ड होती हैं क्योंकि बिकॉज अ लॉट ऑफ इन्फ्लुएंस आर टॉकिंग अबाउट इट. ठीक है, लेकिन हम मेरे टाइम पे, लाइक आज से 6 साल पहले की मैं बात करूँ, तो तब जो है आई हैड नो आइडिया कि अच्छा बाद में ये होगा, या पोस्टमार्टम डिप्रेशन भी कुछ होता है, या इतनी स्ट्रगल होती है ब्रेस्ट फीडिंग की या जो भी, बिकॉज माई मदर डिड नॉट टेल मी. उनको लगा कि पता नहीं डर जाएगी या क्या होगा. सो यू नो मुझे ये लगा कि यू नो प्रेगनेंसी इज द डिफिकल्ट पार्ट, और मैं उसमें थी कि चलो यही मुश्किल है. एक्सपेक्टेशन पे भी डिपेंड करता है. जैसा आई फील लाइक कि मैं उस तरह कहूँगी, इधर आई फाइंड, आई थिंक आई एम वेरी फॉर्चुनेट बिकॉज आई न्यू अ लॉट ऑफ थिंग्स. तो मैं ये कहती हूँ लड़कियों को, प्लीज एजुकेट योरसेल्फ. अगर आप प्रेग्नेंट हैं, आई कंटिन्यू टू डू दैट, एजुकेट योरसेल्फ. बिल्कुल, प्रेगनेंसी के बारे में, आपकी जो बॉडी चेंजेस हैं उसके बारे में, उसके बाद जो आपकी पोस्टमार्टम चेंजेस हैं उसके बारे में एजुकेट योरसेल्फ, उसके बाद पेरेंटिंग के बारे में. इंशाल्लाह वंस योर बच्चा इज अ ईयर ओल्ड, देन यू कैन यू नो स्टार्ट लर्निंग अबाउट इट कि आपने कैसे बिहेवियर उसके टैकल करने हैं. बहुत सारी दफ़ा ये होता है कि मुझे कोई सवाल भेजती हैं और मुझे कोई प्रॉब्लम ही नजर नहीं आती, बिकॉज इट्स अ कम्प्लीटली नॉर्मल ह्यूमन बिहेवियर एंड दे आर मेकिंग अ फस अबाउट इट, क्योंकि उनके घर में ये नॉर्मल नहीं है. ठीक है, बच्चे ने हर चीज़, वही आप वाली बात है कि वो एक्सप्लोर करेगा, उसको सेंसरी प्ले चाहिए. दूसरी चीज़ ये कि फिजिकल एक्टिविटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. बच्चे को आप ज़रूर आउटडोर एक्टिविटी ज़रूर रखें बच्चे के दिन में, क्योंकि वो उसकी नीड है. बच्चे की नीड सिर्फ खाना नहीं होता, जितनी फिक्र हमारी माएँ बच्चे की फिजिकल हेल्थ की करती है ना, मैं कहती हूँ अगर उसकी आधी से भी आधी मेंटल हेल्थ की कर लेना तो हमारी नस्ल सवर जाएगी आगे. क्योंकि कंसर्न यही है, ये नहीं खाता, वो नहीं खाता. इससे आगे बढ़ें और ज़रा ये सोचें कि वो क्या फील कर रहा है और वो क्यों नहीं खा रहा. मैं इसके ऊपर भी ऐड करना चाहूँगी कि जो खाने वाली ऑब्सेशन है, दैट ऑल्सो अफेक्ट्स द मेंटल हेल्थ. जैसे यू नो लाइक
स्टार्ट में ही, क्योंकि बच्चों को फोर्स फीड करके वो सारा करके स्टार्ट में मदर्स ही एक्चुअली अपने बच्चों की रिलेशनशिप विद फूड डिस्ट्रॉय कर देती है, बिकॉज दे मेक फूड अ बैड एक्सपीरियंस एंड अ बैड सिचुएशन फॉर द चाइल्ड, जहाँ वो जैसे ही हाई चेयर पे बैठता है वो टेरिफाइड होता है, उसका वो क्या कहते हैं एड्रेनलिन रश, वो एक फाइट फियर फाइट और फ्लाइट मूवमेंट होता है, क्योंकि होता है कि वो ये फिर शुरू हो जाएगा, आप फोर्स इट्स गोइंग टू हैपन अगेन. यस, सो द थॉट ऑफ फूड इज, तो वही बात है कि यू हैव टू be calm and you have to not pressure hataye bachchon se to be perfect, to eat perfect. हाँ, मैं कहती हूँ जिस चीज़ को लेके आप बच्चे के पीछे लग जाएंगे, उससे दूर ना भागे, तो आप मुझे बताएं, चाहे वो पढ़ाई है, चाहे वो खाना है. अब मदर्स ये कहती हैं हम पढ़ने बिठाते हैं ना बच्चों को, तो वो पहले ही रोना धोना और वो सब कुछ, क्यों? बिकॉज यू हैव मेड इट एन unpleasant experience for them. ठीक है, हमने साथ बोला है. तो खाने का भी यही है कि नहीं खा रहा तो उसकी जान छोड़ दें, उसकी टीथिंग हो रही है प्रॉबेबली, उसके गम सॉलिड है. Trust your children, वो खा लेंगे, वो खा लेंगे, और वाकई खा लेते हैं. और ऐसा नहीं, मैं कहती हूँ ऐसा बच्चा, अल्लाह ना करे कोई भी बच्चा हॉस्पिटल नहीं पहुँचा कभी भी ना खाने की वजह से, ठीक है ना? तो ऐसा कुछ, कोई सप्लीमेंट्स बना रहे हैं, कोई क्या कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर में, क्योंकि कहते हैं कि पहले साल में बच्चों की पूरी न्यूट्रिशन मिल्क से होती है, तो अगर वो नहीं खा रहा तो काम डाउन, मिल्क दे दो. फर्स्ट ईयर में आपका जो फोकस होता है ऑन वीनिंग जो होता है, दैट इज एक्चुअली टू डेवलप देयर रिलेशनशिप विद फूड एंड द ओरल मोटर स्किल्स, नॉट द न्यूट्रिशन, बिकॉज दैट इज 4 महीने के बच्चों को दे आर फीडिंग से रिलैक्स. मतलब मुझे ये समझ नहीं आते कि 6 महीने से पहले आपको ज्यादा पता है पूरी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से और पूरी दुनिया में जो लोग शोर मचा रहे हैं. I empathize with those mothers as well, because the thing is ki that's what they're surrounded with, right? So I wouldn't shame them us tarah ke, you know, but the thing is ki and I also empathize ki cha theek hai, this is what they choose, but the thing is that people need to choose after making an informed decision. Bilkul, this so is what I need to educate yourself, yeah, so and educate your family also if there's pressure or something. Haan, kyunki in-laws ki wajah se pressure, aur bahut sari auraton ko hota hai ki unhe pata bhi hota hai, lekin in-laws ka pressure, family ka pressure, even husband ka pressure jo hai, बहुत सारी औरतों के लिए उनका एनवायरनमेंट ही ऐसा नहीं है कि वो प्रोबेबली वी कैन नॉट, पेरेंट्स के बाद भी दे कैन कंटिन्यू टू डू व्हाट दे नो, यू नो, वो औरतें लकी हैं जिनके ऊपर ये प्रेशर नहीं होता, या जो न्यूक्लियर सेटअप्स में रह रही हैं जहाँ उस तरह नहीं होता. तो हाँ, आई नो लाइक देयर इज, बट वही बात है कि यू हैव टू कॉन्शियसली एजुकेट योरसेल्फ. बिल्कुल, बिकॉज जो बच्चे का स्टमक होता है वो नहीं रेडी होता बिफोर 6 months, इट्स ओनली रेडी फॉर मिल्क. तो ये और उसके बाद फिर ये जो 6 months के बाद भी खाने के पीछे इतना ज़्यादा सीरियसली लेना, इतना ज़्यादा, अगर बच्चा नहीं खा रहा तो आप उसको मिल्क दे दें एटलीस्ट 1 साल तक, वही जो आपने कहा बच्चे की प्राइम न्यूट्रिशन मिल्क है. और डॉक्टर्स भी बार बार ये बात कहते हैं कि इट्स ओके, कोई फेज़ होगा, कोई ग्रोथ स्पर्ट होगा, कोई और चीज़ होगी. तो ये बातें पता चलेंगी ना जब हम पढ़ना शुरू करेंगे, अपने आप को एजुकेट करेंगे. और मैं ये कहती हूँ कि ऐसे इन्फ्लुएंसर्स को, मैं अपनी बात नहीं कर रही, बट ऐसे इन्फ्लुएंसर्स को फॉलो करें जो आपको ज़रा एजुकेट भी करें. ठीक है, टीवी से भी आप एंटरटेनमेंट ले रहे हैं, इंस्टा से भी आप एंटरटेनमेंट ले रहे हैं, पॉडकास्ट भी आप सारी वही देख रहे हैं. ठीक है, थोड़ा सा जैसे आप, मैं आपकी देखती हूँ पॉडकास्ट, तो ज़रा सा रियलिस्टिक साइड पर जाएं और अपनी आपकी जिम्मेदारी है, आपकी ग्रोथ आपके हाथ में है. ज़रूरी नहीं आप एक स्टे एट होम मदर हैं और अब आपने पढ़ना नहीं है, अपनी पढ़ाई नहीं पढ़ना, तो ये तो पढ़ें, क्योंकि हमें स्कूल में क्या पढ़ाते हैं? हमें नहीं पढ़ाते मेंटल हेल्थ, हमें नहीं पढ़ाते मदरहुड, हमें नहीं पढ़ाते प्रेगनेंसी, हमें नहीं पढ़ाते हमारी सबसे बड़ा मसला ग्लोबल वार्मिंग. एजुकेशन इज नॉट जस्ट फॉर्मल एजुकेशन, एजुकेशन इज लाइक रियल लाइफ एज वेल, राइट? मैं ये कहती हूँ ग्लोबल वार्मिंग हमने नहीं पढ़ा, प्लास्टिक्स हमने नहीं पढ़ा, पर मैं कहती हूँ शुक्र है हम ऐसे दौर में हैं जहाँ हम घर से बैठे सब कुछ सीख सकते हैं. आपने सिर्फ यूट्यूब पे टाइप करना है और आपने जो सीखना है घर से बैठ के आप सब कुछ सीख सकते हैं. तो ये मदर्स की जिम्मेदारी है कि वो अपने आप को अप टू डेट रखें, ताकि बच्चे बाद में ये ना समझे ना कि माँ को पता ही क्या है, माँ को पता नहीं है, या यू नो आप तो घर पर बैठी हो, माँ आपको क्या पता है. तो अपने आप को और अपनी बात में अहमियत पैदा करें, और वो अहमियत बेसिकली योर एजुकेशन इज आल्सो इंपॉर्टेंट, नॉट जस्ट फॉर योरसेल्फ बट फॉर योर किड्स एज वेल. बिल्कुल, यू नीड टू बी वेल इन्फॉर्मड फॉर देम, यू नीड टू बी वेल इन्फॉर्मड. सो आपका जो आपने बोला दैट यू आर ऑन अ हायटस from work right now. So what led you to a decision on being a stay at home mother? अच्छा first of all, जब वही वाली बात है, for the very first year, तो I was समझ ही नहीं आ रही थी, completely lost. Were you working before या you weren't working before? नहीं, I just completed my house job and then I took a break. हाँ, 2 years break, जिसमें मुझे pregnant भी नहीं होना था और मुझे कुछ भी नहीं करना था, काम भी नहीं करना था.
आई जस्ट वॉन्टेड टू स्लीप एंड यू नो जस्ट ट्रैवल. तो वो मुझे लगता है वो भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आप लाइक सून आफ्टर योर शादी टेक सम टाइम टू यू नो अंडरस्टैंड योर पार्टनर. और एक ये चीज़ भी डिस्कस होनी चाहिए, यू नीड टू बी ऑन द सेम पेज विद योर पार्टनर व्हेन इट कम्स टू पेरेंटिंग. आपका बेटा हाथ में है और आपके हस्बैंड कोई और बात कर रहे हैं और आप कोई और बच्चा आप एक मसले में है और बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं इस चीज़ के अंदर कि यू नीड टू बी ऑन द सेम पेज. ये जो होता है ना कि जाके मदर से पूछो और मदर कह रही है फादर से पूछो और फिर दोनों अलग बात कर रहे हैं, तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो हमने खैर उसमें ट्रैवल किया, घूमा फिरा. दैट्स नाइस. हाँ, तो फिर उसके बाद व्हेन आई वही एक साल मेरा उसमें गुजरा. उसके बाद व्हाट हैपेंड वाज कि मैंने कहा कि जब ये दो साल का हो जाएगा देन आई विल स्टार्ट वर्किंग, क्योंकि यही था कि हाँ. तो फिर आई कंसीव्ड माय सेकंड, फिर आई थॉट चलो आई विल कंप्लीट माय फैमिली देन आई स्टार्ट वर्किंग. सो नाउ फाइनली बट यू प्लान टू वर्क. I plan to work, inshallah. But probably I'll do something now, masters or something. Yeah. Because my kids are on their own. Because अब आपको पता ही है कि graduation की क्या ही वो है. Of course. फिर आपको अपनी qualification भी बढ़ानी. बिल्कुल. तो qualification is something. So being a stay-at-home mother and because you touched this point before we started this podcast, के see आपने बच्चों को time देना होता है and attention, right? So it was very interesting जब आपने कहा कि आपने बात करनी है, because this is something that I've thought about a lot of times in my life as well. कि जब मैंने the more it's not about like मुझे लगता है कि it's more about the quality of time that I spent with my child than the quantity of quantity time. Because it is physically not possible कि अगर आप पूरा दिन अपने बच्चे के साथ भी हो ना तो आप कुछ और नहीं कर रहे हो, right? And I feel like when you spend end up spending the entire day with your child, you take the time with your child for granted. Because you were saying मैं पूरा दिन तो इसी के साथ होती हूँ और इसी की care giving कर रही हूँ, right? So वो जो care giving वाला काम है और being with the child all day, so it sort of आप वो माइंडफुल नहीं रहते इस बात के बियॉन्ड केयर गिविंग देर इज़ अ क्वालिटी टाइम दैट यू नीड टू स्पेंड विद योर चाइल्ड. सो वो अ लॉट ऑफ पीपल लूज साइट ऑफ दैट, यू नो. सो जो वर्किंग मदर्स होती हैं आई फील लाइक कि उनका थोड़ा सा, क्योंकि एक मॉम गिल्ट भी उनकी थोड़ी ज़्यादा होती है कि व्हेन दे आर एंड दे मिसिंग देयर किड्स, दे मिस देयर किड्स एंड मॉम गिल्ट होती है, ऑलरेडी फील रियली बैड अबाउट नॉट स्पेंडिंग देयर के बाद जा रही हूं बच्चे के पास. हां, तो आप जब जाते हो वापस तो यू स्पेंड अ लॉट ऑफ, यू पुट दैट एफर्ट इन टू दैट क्वालिटी टाइम इन कनेक्टिंग विद इन कनेक्टिंग विद योर चाइल्ड, राइट? सो आई फील लाइक स्टे एट होम मदर्स उसको Yeah, so what is your opinion? How do you feel about that? Since you're a stay-at-home mother, is this because you said this? So I feel like you had this realization, right? How and what do you have to say about it? बिल्कुल यही stay-at-home mothers के लिए मैंने यही बात करनी थी कि because we are present, but we are present with सारा दिन हम घर पर होते हैं और सारा दिन हमें लगता है कि अच्छा मैं ये करके इसका ये काम करके और फिर मैं इसके साथ खेलूंगी. जो मैंने आपको कहा ना, पहले अनकंडीशनल लव आता है, फिर रिस्पेक्ट, उसके बाद आता है क्वालिटी टाइम. अच्छा. यू नीड टू कनेक्ट विद योर किड्स, ठीक है? अगर मेरा आपके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, मैं आपको जानती नहीं हूँ, मैं आपकी बात क्यों सुनूँ? आप मुझे कह रही हो ऐसे नहीं ऐसे करो. तो कनेक्शन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और वो कनेक्शन आता है वक्त गुजारने से बच्चे के साथ. आज आप बच्चे की छोटे छोटे मसले जो वो 10 दफ़ा किचन में लेकर आया आपके पास, आप कहती हो अच्छा मैं ये करके आऊँगी, मैं वो करके छोड़ दें अपने खाने को, छोड़ दें अपनी चाय को, छोड़ दें उस तवे वाली रोटी को और सबसे पहले बच्चे को अटेंशन दें. एक पॉइंट ऐसा आएगा कि वो आपके पास नहीं आएगा, क्योंकि वो दिन में अगर 4 दफ़ा आ रहा है और आपने उसको चारों बार वापस भेज दिया कि अभी ये कर रही हूँ अभी वो कर रही हूँ, तो वो 5वीं बार एफर्ट ही नहीं करेगा आपके पास आने की. तो दिन में ज़रूर बच्चे के साथ ना कनेक्ट करने के लिए टाइम निकालें. और वही बात है कि जब हम स्टे एट होम होते हैं ना, तो हम यही सोचते हैं कि अच्छा मैं चाय पी लूँ, ये ड्रामा देख लूँ, ये कर लूँ, उसके बाद मैं इसके पास जाती हूँ या उसके बाद मैं इसके पास बैठूँगी. सारा दिन गुजारने का मतलब यही होता है कि मैंने उसके लिए नाश्ता बनाया, उसको नाश्ता कराया, खाना बनाया, उसको खाना खिलाया, स्कूल का काम कराया, ये कराया, रेडी कराया, शावर कराया, केयर गिविंग में जाता है. बट यू स्किप द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट कि आप कनेक्टेड नहीं होते बच्चे से. एंड एक और चीज भी मैं कहूंगी, आई डोंट जस्ट प्रेजेंट बट यू आर नॉट प्रेजेंट. आई डोंट इवन ब्लेम देम एंड आई नो व्हाई दे डू इट, बिकॉज़ यू आर सो टायर्ड ऑफ केयर गिविंग फॉर योर चाइल्ड. बिल्कुल. क्योंकि यू नो व्हेन आई वुड बी होम ऑल डे विद माय चाइल्ड, आई वुड गेट सो सिक एंड टायर्ड ऑफ खाने बना बना के खिलाना, दूध पिलाना, डायपर्स चेंज कर करके, कि वो जो खेलने का टाइम और उसके साथ कनेक्शन का टाइम और उसके साथ बैठ के सिली हरकतें करने का टाइम, वो ना यू आर टू टायर्ड टू डू दैट बिकॉज़ यू आर प्रेजेंट. तो आप ये कहते हो ये मैं कर लेती हूँ, कोई खिला नहीं, नहीं ये मैं खिला देती हूँ,
बिकॉज यू आर देयर ना, तो यू वॉन्ट टू डू इट योर सेल्फ. ठीक है, कोई भी माँ ऐसी नहीं होगी कि अच्छा मैं बैठी के टीवी देख रही हूँ और मैं अपनी हेल्पर को कह दूँ कि आप खाना नहीं, आप यू विल से कि अच्छा लाओ मैं इसको खिला दूँ या मैं इसका ये काम या मैं 10 दफ़ा डायपर चेंज कर दूँ. तो वही वाली बात है कि फिर यू आर सो एग्जॉस्टेड एट द एंड ऑफ द डे. बट वही बात है कि शुरू करें ये करना. अगर आपके पास दिन में 15 मिनट भी है ना, तो मैं कहती हूँ कि बेड टाइम इज द बेस्ट टाइम टू कनेक्ट विद योर किड्स. बेड टाइम विद यू सो मच बिकॉज़ दे आर रिलैक्स्ड, दे आर इन अ मूड टू लिसन, दे आर इन अ मूड टू टॉक, दे आर इन अ मूड टू टेल यू अबाउट देयर डे. कभी ऐसा होता है कि मैं कहती हूं कि मेरा बच्चा जो है ना वो सिर्फ मुझसे सोता है. अच्छा, तो मैं अपने हस्बैंड को हमेशा कहती हूं कि आपको पता नहीं है कि वो जो टाइम है ना, वो जो जो उस स्टेट में होता है वो पूरा दिन उस स्टेट में होता है कि वो जब बैठ के मेरी बातें सुनता है और रिस्पोंड करता है. और स्पेशली जो छोटे बच्चे हैं वो तो ऐसे देख रहे होते हैं, हां कनेक्ट कर रहे होते हैं. व्हेन यू टॉकिंग टू देम ना, इट्स यू नो यू कैन सी इट इन देयर आईज, वो सुन रहे हैं, बहुत गौर से सुन रहे हैं. आपको पता है मेरा बेटा 6 साल का स्कूल जाता है, पूरा दिन वो मुझे कोई बात नहीं बताता, लेकिन जब हम बेड में होते हैं ना वो हमारी रूटीन है कि आई आस्क हिम अबाउट हिज डे. एंड ऑलवेज व्हेन योर चाइल्ड स्कूल गोइंग यू नीड टू आस्क देम स्पेसिफिक क्वेश्चंस. आप इस तरह नहीं बच्चे से पूछ सकते ये जो हमारे रटे रटाई जुमले, हाउ वाज योर डे, वो बच्चा नहीं बता सकता कि हाउ वाज द डे. यू नीड टू आस्क स्पेसिफिक क्वेश्चंस, किसके साथ बैठे थे, क्या खाया लंच में, आप उससे पूछ सकते हैं किसके साथ खेला प्ले टाइम में, टीचर ने आपको स्टार दिया. सो दिस इज रियल कनेक्शन बिकॉज़ दिस इज रियल कॉन्वर्सेशन, राइट? सो जहां कनेक्शन एवरी डे आई टेल हिम इफ यू मेस अप आई एम विद यू, विल फिक्स एवरीथिंग, योर बाबा इज देयर, आई एम देयर, विल वी आर गोइंग टू फिक्स इट. बच्चे को ये दें कि वो गलती करके आपके पास आ सके, ही नीड्स टू फील सेफ विद यू. बच्चे को सिक्योरिटी जो मिलती है ना, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बच्चे को सिक्योर फील कराना, दोनों माँ बाप की. मैं ये सिर्फ माओ के लिए बात नहीं है, माँ और बाप दोनों के लिए ज़रूरी है कि बच्चा सिक्योर फील करे. और माँ और बाप जो है ना वो बच्चे का सिक्योर घर होते हैं जहाँ वो आके अपनी हर बात कर सके. अगर आपका रिएक्शन ऐसा है ना कि बच्चा कोई गलती आके बता रहा है और आपकी आंखों में इवन आपकी बॉडी लैंग्वेज में आपका जेस्चर इस तरह का है ना, अगली बार नहीं आता वो फिर बच्चा कि आपने वो ट्रस्ट ही लूज़ कर दिया है. आप उसको कहें आई ट्रस्ट यू, मैं उसको कहती हूँ अगर 10 लोग आके मुझे कहेंगे ना नुमैर ने ये किया है और नुमैर कहेगा कि मैंने ये नहीं किया, तो मैं आपकी बात सुनूंगी बिकॉज आई ट्रस्ट यू, आई डोंट नो देम. और प्रेडेटर्स का यही है ना कि वो बच्चों को ये कहते हैं कि मैं तो ये कहूँगा कि आपने ये किया था, या मैं तो पेरेंट्स को कहूँगा. सो यू हैव टू बी, आजकल का ज़माना देखो ना, सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल एंड यू नीड टू. और उसी में एजुकेशन भी आ जाती है, वी डू बुक रीडिंग, फिर मैं उसको बताती भी रहती हूँ साथ साथ. तो वो पढ़ाई सिर्फ ये नहीं होती कि कॉपी पेंसिल लेके बच्चे के साथ बैठ जाओ. 10 चीज़ें आप सिखा सकते हो जब बच्चा लर्निंग के मूड में हो. और आजकल के जो बच्चे हैं ना वो एक्सप्लोरिंग का ज़्यादा वो है कि हम ट्रैफिक में हैं, या अगर आप उसको सिग्नल्स का बता दें, आप उसको रोड्स का बता दें, आप उसको 10 चीज़ें बता सकते हैं. मतलब ज़रूरी नहीं है कि आपने वो वाली पढ़ाई से, तो हम भी तंग होते थे यार कि कॉपी पेंसिल लेके बैठो और डिक्टेशन करो और ये वो. तो अब चीज़ें डिफरेंट है, आप वाइट बोर्ड ले आओ, मार्कर्स दे दो, उसको ड्रॉ करे, तो डिफरेंट चीज़ें हैं. और रेस्टोरेंट जाते हैं तो ज़रूर पैक सम थिंग्स फॉर योर किड्स कि वो बैठ के ड्रॉ करें, कलर करें. इधर उधर बच्चे भाग रहे हैं, फिर माँ बाप परेशान हो रहे हैं कि क्या करें, तो प्री प्लान करें चीज़ें. और बच्चों की जो एंग्जाइटी ट्रिगर होती है ना, एक और चीज़ मैंने ज़रूर बतानी है कि बच्चे जो है ना, ये भी माँ बाप का बड़ा मसला होता है कि बच्चे शो ऑफ करने हैं कि मेरा बच्चा बड़ा कॉन्फिडेंट है, बड़ा इंटेलिजेंट है, बड़ा स्मार्ट है. तो लोगों के सामने ना हम ज़रूर चाहते हैं कि बच्चा बोले, इंटरेक्ट करे, बच्चे नहीं करना चाहते. तो वो आपके दोस्त हैं, आप इंटरेक्ट करें, आप मिलें, आप सलाम करें, आप गले मिलें, उनका ज़रूरी नहीं है कि बच्चों को नहीं करें. मतलब उसमें ड्रैग नहीं करें सिचुएशन में कि गेस्ट आए हैं तो आप कह रहे हैं कि आओ बेटा सलाम करो, या भाई वो आपके दोस्त हैं, ठीक है सलाम का कह दें, बट थोपे नहीं. उनके उनको चॉइसेस दें घर पर. फिर ये सवाल आता है कि जी बच्चे कॉन्फिडेंट नहीं है, बच्चा कॉन्फिडेंट नहीं है, बच्चा शाय है, तो आप घर पर उसको कपड़े तक चूज़ नहीं करने दे रहे, उसकी मर्ज़ी का खाना चलो हफ्ते में एक दिन ही बना दें. जब घर पर चॉइसेस नहीं मिलती तो वो फिर बाहर कैसे अपनी अपनी बात रख सकेगा. जो भी चीज़ आपने उससे बाहर करवानी है ना, वो अपने घर पर करवानी है, पहले प्रैक्टिस करवानी है कि उसको जब पता होगा ना कि मैं चॉइस कर ले सकता हूँ. मेरी 3 साल की बेटी है, वो कहती है इट्स माई चॉइस, आई वॉन्ट टू डू इट, इट माई चॉइस. तो हम हंस रहे होते हैं कि ये देखो यार 3 ईयर्स में और इस तरह बोल रही है. तो वही वाली बात है कि घर पे जितना आप देंगे ना बच्चे को कॉन्फिडेंट, उतना ही बाहर जाके. हमारा ये होता है कि घर पर हमारी बात सुने और बाहर जाके अपने डिसीजन ले लें, बाहर जाके वो अपने पेयर्स के आगे खड़ा हो और बात करे. घर पर बोलने दें उसको, उसकी बात की अहमियत दें, उसकी बात को सुने. हमारे पास तो बात सुनने का भी टाइम नहीं होता ना, वो स्टे एट होम मदर्स के लिए है कि बेड टाइम इज़ द बेस्ट टाइम. पूरा दिन आप घर के काम करें, घर वालों को संभालें, ससुराल वालों को देखें, जिनकी जो भी जिम्मेदारियां हैं मैं बिल्कुल हम
कौन है जज करने वाले, लेकिन रात में एटलीस्ट 15 मिनट पहले ज़रूर बच्चे के पास जाएँ, उससे पूछें पूरे दिन में क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ जो दोबारा नहीं होना चाहिए, और ऐसा क्या हुआ जो दोबारा होना चाहिए, ऐसा क्या करें कि आपको डेडिकेटेड क्वालिटी टाइम ऑफ कनेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट. बड़ा बच्चा तो यू कैन आस्क क्वेश्चन, छोटा बच्चा है तो बस यू नो जस्ट बी सिली एंड प्ले विद देम. मैं अपने बेटे के साथ ये करती हूँ कि वो सुन रहा होता है, दैट्स द ओनली टाइम ही इज एक्चुअली यू कैन सिंग, दे लव इट. ओह आई सिंग ऑल द टाइम, यू कैन सिंग, बट द अदर थिंग दैट आई डू एज वेल, वो सुन रहा होता है तो मैं आई रीप्ले हिज डे फॉर हिम, सो आई से ओह आज आपने यू नो यू कैन इरेज योर चाइल्ड मेमोरी ऑल्सो. अगर कोई इस तरह की कोई अनप्लेजेंट एक्सपीरियंस भी है ना तो यू कैन, आपको पता है आप स्टोरी ट्विस्ट भी कर सकते हैं छोटे बच्चों के साथ. अच्छा. कि वो मेमोरी आप उसकी क्या कहेंगे उसको रीप्ले करने से ना, और जो अनप्लेजेंट पार्ट है वो भी आप हटा सकते हैं. हाँ. क्योंकि बच्चों का ये है ना कि वो भूल जाते हैं. सो व्हाट आई डू विद हिम दैट आई टेल हिम के आई रीप्ले हिज डे विद हिम, कि अच्छा आज आपने इन ब्लॉक्स से खेला था, आज आपने नए टॉय से खेला था, आपने ये किया था, फिर यू नो आई आल्सो लाइक आपने खाने खाना भी खाया था, खाने में आपने ये खाया था, आपने आपको लमिया को थैंक यू कहना चाहिए, यू नो जस्ट सॉर्ट ऑफ कि वो एक बस ये वो बस सुन रहा होता है, प्रॉब्ली कांट इवन अंडरस्टैंड इट, बट उसको बिकॉज़ उसको बहुत सारे वर्ड्स समझ आते हैं, सो ही अंडरस्टैंड कि अच्छा यू नो वी गिव देम वोकैबुलरी. ठीक है, तुम जितना उस, अब बच्चों को ये भी आता है कि बात नहीं करते, आपने आईपैड्स, अब मैं जज वही वाली बात है, आपने आईपैड्स पकड़ाए हैं सारा दिन बच्चों को, तो वहाँ से बात करना सीखेंगे आप, बच्चों से बात करें ताकि वो बात करना सीखें. तुम्हें लग रहा है वो नहीं सुन रहा, वो सुन रहा है, वो समझ रहा है, वो रिएक्शन दे रहा है ना तुम्हें, कनेक्शन रहा है. बिल्कुल. एंड इफ ही इज कनेक्टेड तो बस दैट्स व्हाट यू नीड, चाहे उसको समझ आ रही है नहीं आ रही, ही इज एंजॉयिंग द कॉन्वर्सेशन, ही इज फीलिंग द कनेक्शन. बिल्कुल. हमारा ये होता है कि माय हस्बैंड ही इज इन ऑयल फील्ड, सो ही हैज टू ट्रैवल फ्रीक्वेंटली, सो व्हेन ही इज हियर तो वो मुझे बेड टाइम नहीं कराने देते, व्हेन ही इज हियर तो ही डज इट, एंड व्हेन ही इज नॉट हियर तो फिर आई. और यू नो नबील, मेरे हस्बैंड की बहुत माशाल्लाह अमेजिंग बॉन्डिंग है दोनों बच्चों के साथ, कि मतलब अगर हम दोनों खड़े हो तो दिल रन टू देयर डैड ऑलवेज, मतलब कोई वो सवाल ही नहीं है इसमें, उनकी बहुत अच्छी है. और मैं यही कहती हूँ कि ये जो बेड टाइम आप छीन लेते हैं ना मुझसे, तो वो आपके पक्के दोस्त बन जाते हैं दोनों. तो बेड टाइम इज़ द बेस्ट टाइम, जब आपका, आपने ये नहीं करना कि अच्छा दिन के बीच में वो खेल रहा है और उसको बुला के आप सवाल शुरू कर दें, तो वो फिर उसका मूड ही नहीं है. तो आपने वही वाली बात है, ऐसा टाइम देखना है जब उसकी मर्जी हो, ऐसा खेल खेलना है जो उसकी मर्जी का हो. दूसरी चीज़ ये कि प्ले टाइम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आप बच्चे के साथ खेलते हैं ना, the best way to connect to your child. Yeah, और even reconnect to your child. अगर अभी तक आपने नहीं किया, वो आपसे मिस हो गया, आपका बच्चा बड़ा है 3 साल का 4 साल का, स्टार्ट प्लेइंग विद योर चाइल्ड. और बच्चे जो है ना, उनकी फितरत होती है कि वो कनेक्शन चाहते हैं अपने पेरेंट्स के साथ. जैसे आप इतनी सी भी एफर्ट करेंगे ना, वो आगे से ज़्यादा एफर्ट करते हैं, क्योंकि उनको चाहिए होता है वो, लाइक दे मिस दैट पार्ट. अगर अभी तक आपने नहीं किया तो वो फ़ौरन, जैसे गिल्ट होता है ना माओ का, अभी तक हमने नहीं किया बच्चा, जैसे मेरा गिल्ट था कि 3 साल का हो गया, बट अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी, वो कहते हैं ना, मुझे पता नहीं था कि ये पॉजिटिव डिसिप्लिन है या क्या है, पर मैंने इतनी गलतियाँ नहीं की. मैं खेलती भी थी, मैं प्रेजेंट भी थी, मैं रोने भी नहीं देती थी. ये भी बहुत गलत कॉन्सेप्ट है कि बच्चे को रोने दो. जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं उनको क्या कहते हैं कि रोने दो थोड़ा सा, और या लेटा दो या गोद में ना लो. नहीं. इतना उसका, अगर आप इसको पढ़ें, इतना वो डैमेजिंग है बच्चे की पर्सनालिटी के लिए कि आपने उसको अनअटेंडेड, एक बेचारा बच्चा जिसको ज़रूरत है माँ की और कनेक्शन की, आप उसको अनअटेंडेड छोड़ दें. तो हमारे यहाँ प्रैक्टिसेस बहुत गलत हैं, एवरलास्टिंग वो हैं, इफेक्ट्स हैं. और हमारी माएँ जो हैं बेचारी, वो इसी कन्फ्यूजन में रहती हैं कि वो मतलब उनको गलत लग रहा होता है, उनको मदर इंस्टिंक्ट बता रहा होता है कि मुझे ये नहीं करना चाहिए, बट अगेन वो स्पॉइल नहीं करना चाहती बच्चों को. तो बहुत सारी चीज़ें जो है ना प्रैक्टिस में, जो हम नॉर्मल समझते हैं वो नॉर्मल होती नहीं. बहुत सारी गलतियाँ जो हमारे पार्ट तरफ से हो रही होती है, हमें लगता है कि बच्चे का वो तो फिर रिएक्शन है ना, एक्शन तो आपकी तरफ से है. कनेक्शन वाली बात पे मुझे एक थॉट आई थी कि अ लॉट ऑफ द टाइम्स वी नीड टू अंडरस्टैंड कि बच्चों के साथ कनेक्ट करने के लिए हमें उनके लेवल पे होना पड़ेगा, एंड दैट मींस एक्चुअली फिजिकली ऑन द लेवल एज वेल. कि बच्चे फ्लोर पे खेलते हैं, फ्लोर टाइम होता है, तो आप ऊपर से बैठ के ना खेलो, आप उनके साथ नीचे बैठ के ऑन देयर लेवल आके प्ले विद देम एंड कनेक्ट विद देम, टॉक टू देम, दे लव इट. लाइक वो रिस्पोंड डिफरेंटली करते हैं जब आप उनके साथ नीचे बैठ के, तो बिकॉज़ देन यू आर कनेक्टिंग विद देम इन अ वे दैट दे फील कंफर्टेबल. आई कांटेक्ट, बिल्कुल, इट्स वेरी उनको उसमें पावर डायनामिक नहीं फील होना चाहिए. देखिए आप जैसे अब ये गुस्से की भी जो आती है पोर्टर्स, आप देखें कि एक छोटा सा बच्चा है जो एक मेल्टडाउन में या गुस्से में चीख रहा है, आप एडल्ट हैं, आप ऊपर से यूं आ रहे हैं उस बच्चे के ऊपर और आप यूं आके बात कर रहे हैं, और ऊपर से फिर आपकी टोन भी ऐसी है और आप गुस्से में भी हैं,
तो हाउ विल यू फील अगर आपसे इतना बड़ा इंसान आपके ऊपर आके और आपको यू नो डिक्टेट कर रहा है? इट्स ट्रॉमेटाइजिंग, इट्स एक्चुअली अ ट्रॉमेटाइजिंग एक्सपीरियंस. जब भी आपने बच्चों को हैंडल करना है ना, बच्चा गुस्से में, सबसे पहले आपने उसके लेवल पर बैठना है. दिस इज द मोस्ट, और ये मैंने जब से करना शुरू किया है ना, उसका गुस्सा ही खत्म हो जाता है. ज्यादा इफेक्टिव है एक्चुअली. हाँ, क्योंकि उसका ब्रेन तो अभी वही बात है ना कि आप, मैंने जो आपसे कहा कि मैंने पढ़ तो लिया लेकिन मुझसे इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता था, क्योंकि वो पैटर्न जो है ना वो ब्रेक करना. And of course, that's fine. It's part of the process to unlearn and practice. तो मैंने मैंने थोड़ा सा ना बच्चों की वो पढ़ना शुरू करी साइकोलॉजी. तो उसमें मुझे पता चला कि जो ब्रेन है उनका वो अभी डेवलपिंग स्टेजेस में है और वो मेल्टडाउन में है. तो मतलब इट्स नॉट देयर फॉल्ट. आप एक इनफैक्ट आप जब बच्चों के साथ एक जैसे पावर स्ट्रगल में आ जाते हो, क्योंकि वो चीखना, आप भी चीखना शुरू हो जाते हो, बच्चा का मेल्टडाउन गेट्स वर्स, इट डजंट गेट बेटर. हां बिल्कुल. और वो मतलब इट्स नॉट गोइंग टू हेल्प एनीवन. तो पहली चीज तो आपने आप ये करनी है, आप भी रो रहे होगे, बच्चा भी रो रहा होगा, वो भी चीख रहा होगा, आप भी चीख रहे होगे, एंड इट्स गोइंग टू गेट वर्स. आप जितनी आवाज ऊंची करेंगे ना, वो बच्चा फील करता है कि मुझे डोमिनेट किया जा रहा है. तो वो उसमें थ्रेट में आ जाता है. वही बात है कि अगेन उसकी बॉडी का रिस्पांस जो है ना वो उसमें चल जाता है. अच्छा, फिर ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है कि मुझे मदर्स कहती हैं कि हमारे माँ बाप तो करते थे और हम तो बिल्कुल चूं भी नहीं करते थे उनके आगे. तो मैंने कहा तो आप हुए ना डैमेज जिंदगी में, कहाँ कहाँ आपने लो सेल्फ इस्टीम भी फेस की होगी, आपका कॉन्फिडेंट जो है वो भी कॉन्फिडेंस ने सफ़र किया, आपको नो बोलना नहीं आया. मैंने अब सीखा है नो बोलना एट द एज ऑफ 31. कितनी अनकंफर्टेबल. और जो चीज़ें, आई थिंक इट्स इंपॉर्टेंट टू नॉट लूज साइट ऑफ द फैक्ट कि आपने पावर नहीं गेन करनी, आपने रिस्पेक्ट और ट्रस्ट गेन करना है. कोऑपरेशन चाहिए हमें. यू हैव टू अर्न द ट्रस्ट, यू हैव टू अर्न द रिस्पेक्ट, एंड दैट्स नॉट गोइंग टू कम थ्रू एग्रेसिव कंट्रोल. राइट. बिल्कुल. वो कंट्रोल वाली तो रिलेशनशिप होनी नहीं चाहिए. किसी के साथ भी नहीं होनी चाहिए. लाइक वही वाली बात है ना कि बिल्कुल बच्चे को फील ही नहीं करना चाहिए कि मेरे पेरेंट ने मुझे कंट्रोल किया हुआ है. या हमारे मतलब वो यही वाली बात होती है कि हमारे ज़माने में तो माँ बाप सिर्फ आंख दिखाते थे और हम चुप करके बैठ जाते थे, या यू नो हम इतने कंट्रोल में थे और मतलब हमारी तो जरूरत नहीं होती थी कि माँ आंख दिखा रही है और हम तो इतना मना कर रहे हैं जो भी, और बच्चे आगे से जवाब देते हैं. तो मैंने कहा क्योंकि वो एक इंसान है, उसकी एक सोच है, उसको अल्लाह ने एक दिमाग दिया, उसकी एक पर्सनैलिटी है. तो वो आपसे डिसएग्री कर सकता है, दैट इज़ नॉट बदतमीजी, बट डूइंग इट इन यू नो तमीज़ के वे में बच्चा डिसएग्री कर सकता है आपसे. ज़रूरी तो नहीं है कि जो आप कह रहे हैं वो कोई आप मतलब हुक्मरान तो नहीं है उसके ऊपर कि वो बस आंख बंद करके फॉलो करता रहे. अगर वो डिसएग्री करे तो आप उसको एक्सप्लेन करें कि मैं आपको ये इसलिए कह रही हूँ और इससे आपका ये फ़ायदा, और अगर आप ये नहीं करेंगे. और बहुत सारी चीज़ें ना बच्चों को नेचुरली समझ आती हैं, जिसको हम कहते हैं नेचुरल कॉन्सिक्वेंस. अच्छा, अगर वो चढ़ रहा है ना इस टेबल पर तो उसको चढ़ने दो. हाँ, और उसको गिरने भी दो. एंड देन ही विल रियलाइज कि अच्छा मैं गिरा हूँ और अब मुझे नहीं चढ़ना इस पर. ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें तो अल्लाह ताला ने बनाई इसी तरह कि वो खुद ही लाइक नेचुरली सीख जाएगा. कहते हैं बच्चे को तो छेड़ना ही नहीं है आपने एक साल. हम तो पहले दिन से शुरू हो जाते हैं ना, उसको तो आपने छेड़ना ही नहीं है, बस वो तो जिस तरह बनाया अल्लाह ने उस तरह चलने थे, तो वो अपने बेहतरीन उस पर खुद ही पहुंच जाएगा. हमने तो डिक्टेशंस दे देखे ना, और जो वही मैंने कहा ना वॉल्स हमने बिल्ड करनी है चारों तरफ, वो नहीं करनी. उसको फ्री छोड़ें और हर कोई एक ही कतार में जो चल रहा है ना कि बस सबने फर्स्ट आना है और सबने डॉक्टर बनना है और सबने जो उसको और आपने परफेक्ट होना है. और आपने इवन जो ये वाली बात होती है, आपने बोला कि कोई मैसेज करता है कि मेरा बच्चा कॉन्फिडेंट नहीं है, शाय है. बिल्कुल. मुझे तो उसमें कोई खराबी भी नहीं लगती. सम पीपल आर शाय. इनफैक्ट शायनेस इज सपोज टू बी अ गुड क्वालिटी एज वेल. ह्यूमन बिहेवियर. या इट्स सपोज टू बी अ गुड क्वालिटी. बिल्कुल. उसको जिस एरियाज में कॉन्फिडेंस की जरूरत है वो इंशाल्लाह ढूंढ भी लेगा बच्चा. अगर वो सोशल सिचुएशंस में शाय है, दैट्स फाइन. इट्स नॉट समथिंग एनीथिंग रॉन्ग. बिल्कुल. अंडर कॉन्फिडेंस और शायनेस में फर्क ये दोनों अलग बातें हैं. बीइंग शाय इज डिफरेंट. अच्छा, अब ये मेरे हस्बैंड की जो पर्सनालिटी है वो मुझसे डिफरेंट है. ही इज एन इंट्रोवर्ट और मैं जरा एक्सट्रोवर्ट. हाँ, एक्सट्रोवर्ट. और मैं सोशली जरा सा वो हूँ कि मैं यू नो आई कैन ईजिली गेट अलॉन्ग विद पीपल. ये मेरी पर्सनैलिटी है. अच्छा, माई सन इज़ एन इंट्रोवर्ट. तो मुझे बींग एन एक्सट्रोवर्ट मुझे समझ ही नहीं आता था कि मतलब वॉट्स गोइंग ऑन, कि वाई ऐसे भी लोग होते हैं कि नो इज. तो मुझे लगता था लाइक मैंने अज्यूम कर लिया कि ही यू नो उसको लोनली लगता होगा इफ़ ही इज़ नॉट, ही डजन हैव अ लॉट ऑफ फ्रेंड्स.
तो माय हस्बैंड एक्सप्लेन इट टू मी कि वो उसको बिल्कुल लोनली नहीं लगता, वो उन्हीं चार दोस्तों में खुश है एंड इट्स कम्प्लीटली नॉर्मल एंड यू नीड टू लीव हिम अलोन एंड इट्स कम्प्लीटली फाइन, दिस इज व्हाट ही वांटेड, हिज चॉइस एंड ही इज ओके विद इट. तो फिर आई स्टार्टेड, यू नो मैं तो जो चीज़ नहीं आती तो मैं आई स्टार्टेड रीडिंग. फिर मैंने उस पर जब पढ़ा तो मुझे समझ आई कि ही इंजॉयज इट. ज़रूरी नहीं है कि कोई 10 दोस्त बनाए तो उन्हीं में खुश रहे, कोई चार दोस्तों में भी खुश रह सकता है और वो भी इंजॉय कर सकता है और इवन अलोन भी वो यू नो ही लव्स ड्राइंग एंड वो सारी चीज़ें. तो वही जो आपने कहा कि बहुत सारी जगहों में ना आप उनको एक हद तक पुश कर सकते हैं, आप उसकी पर्सनालिटी नहीं बदल सकते कि आप एक्सट्रोवर्ट हैं तो बेटा आप भी एक्सट्रोवर्ट बन जाओ. आप एक हद तक पुश दे सकते हैं, मतलब कि ठीक है बेटा आपने सोशल इंटरेक्शन करनी है, यहाँ जाना है, मिलना है, सलाम करना है, बट फोर्सफुली आप वो नहीं कर सकते एंड इट्स ओके, उसकी पर्सनालिटी का हिस्सा है. तो इट्स फाइन, यू नीड टू एक्सेप्ट इट एज अ पेरेंट, दिस इज द लीस्ट यू कैन डू. या कि एक्सेप्ट योर चाइल्ड द वे दैट दे आर, द वे दैट दे आर. आपने क्यों वो बनाना है जो आप चाहते हैं? आप वो बन जाएं जो वो चाहता है. सही बात है. वेरी इनसाइटफुल. बहुत ये जिस तरह होता है ना कि जिद कर रहा है, तो ये जरा सोचना चाहिए कि वो जिद कर रहा है या आप जिद कर रहे हैं, क्योंकि आप भी तो एग्जैक्टली वही कर रहे हैं ना कि नहीं ये करो करो करो, वो कह रहे हैं नहीं करना, तो बस आप थोड़ा सा छोड़ दें, ले ऑफ द प्रेशर बेसिकली. मामास बिल्कुल, मामास प्लीज. हाँ, तो मैं, मुझे जब भी कोई पूछता ना कि ये हो रहा है तो क्या करना चाहिए, तो मेरी एडवाइस मदर के लिए होती है ना, तो वो आगे से कहती है कि आप सब कुछ जो है ना माओ को करें. मैंने कहा दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, जब मैंने पढ़ना शुरू किया ना पॉजिटिव, तो मैं ये कहती थी कि यार ये क्या है, मतलब डिसिप्लिन इसको करना है, सारी नसीहतें मेरे लिए हैं. इसका बताया ना कि ये कैसे, वही कंट्रोल, कि ये कैसे मेरे कंट्रोल में आए कि मैं कोई भी बात करूं और ये मान ले और ये फर्मा बरदार बन जाए और नेक बन जाए और सब कुछ बन जाए. तो फिर आई रियलाइज कि जो कुछ करना है ना, जितना चेंज करना है वो मुझे अपने अंदर करना है. ही विल जस्ट, यू नो, ही विल जस्ट फॉलो, ही विल फॉलो, या यू जस्ट हैव टू बी अ गुड रोल मॉडल फॉर योर चिल्ड्रन. या ट्रू, बिल्कुल. हमने यही मसला ना, खुद चीखना भी नहीं छोड़ना, खुद मारना भी नहीं छोड़ना, खुद, और जब वो करते हैं तो कहें झूठ भी नहीं. ये क्या एक मैंने वो सुना था लेक्चर, बड़े मजे का था. उन्होंने ये कहा कि मसला ये कि सारे माँ बाप जो हैं वो खुद नमाज नहीं पढ़ते पर बच्चे उनको जन्नत में भेजना है, कि खुद नहीं पढ़नी पर बच्चों को पढ़ानी है नमाज की. तुम नमाज क्यों नहीं पढ़ते, तुम ये क्यों नहीं करते, क्योंकि बिकॉज ऑब्वियसली वी वॉन्ट द बेस्ट फॉर आवर किड्स, पर हमारे लिए खुद मुश्किल है ना इस उम्र में बदलना. सही बात है. तो बदलना तो पड़ेगा अगर बच्चे अच्छे चाहिए तो. जो बच्चों को जो भी अपनी टॉक्सिक प्रैक्टिसेस है ना वो अपने अंदर से निकाल के फेंक दें अगर आप चाहते हैं. बिकॉज एट सम, अभी तो तुम्हारा बेटा बहुत छोटा है, वेरी सून यू विल सी योर टैंट्रम्स. अच्छा, नहीं, यू विल सी योर सेल्फ in your child, in my child, yeah, and you will see all your bad habits, yeah, and you will see you, all and, your good and habits. And you'll be able to see, ये इसलिए कर रहा है क्योंकि मैं, क्योंकि and the realization, जो पहले जो तीसरे साल में मुझे कोई वही तो नहीं आई थी, वो यही आया था कि I saw myself, you know, standing in front of me, and that was a scary day for me. कि मैं, you know, ये नहीं जाना चाहिए उसके अंदर, कि ये इसने मुझसे सीख लिया और ये बोल रहा है और ये चीख रहा है या ये जो भी कर रहा है, कि ये मैं अपने बच्चे को, लाइक दैट्स व्हेन आई डिसाइडेड दैट आई हैड टू ब्रेक दिस चेन, और ये आगे नहीं जाना चाहिए, यहाँ तक तो आ गया बस, अब फुल स्टॉप. तो वही वाली बात है कि आपने वही बनना है जो आपने अपने बच्चे को बनाना है. एंड जो आपने बात की थी कि you have to be on, you and your husband have to be on the same page, it's very important. aur bahut sare logon ke sath hota hai, is tarah nahi hota. Bilkul, you're fortunate that your husband is like that, and alhamdulillah my husband is very much, you know, very cooperative. Ek to he lets me take the lead on that, and then he also trusts me and he cooperates with me. Bilkul. And then he has his own really good parenting practices as well. Okay. You know, to wo align hoti hai, that's Bilkul. That's really good, but wo it's very difficult for people jahan नहीं होता. अच्छा, फॉर द वेरी फर्स्ट ईयर, हम ना, मैं आपको बताऊँ, अभी तो फॉर द वेरी फर्स्ट ईयर ना, हस्बैंड्स जो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे हस्बैंड्स हैं, उनका यही होता है कि वो आपको लीड लेने देते हैं और वो देख रहे होते हैं कि, यू नो, कि इतना सेंसिटिव होते हैं ना आप, कि अगर वो लीड ज़रा सी भी लेंगे ना तो आप बिल्कुल, यू नो, यू विल फ्यूम, कि आप अपने बिल्कुल पीक पे होते हो उस टाइम. तो वो बिल्कुल हस्बैंड्स इंटरफेयर नहीं करते, कि वो आपको ट्रस्ट भी कर रहे होते हैं, कोऑपरेशन भी दे रहे होते हैं, वो सब कुछ होता है. लेकिन विद टाइम ना बहुत सारी चीज़ों में इख्तलाफात आते हैं. हाँ, और वो जाहिर है, असल में फादर्स का रोल आता भी थोड़ा लेटर है, जो ज़्यादा एक्टिव रोल है, क्योंकि फर्स्ट ईयर में फादर्स का उसका रोल होता नहीं है, बाद में उनका ज़रा ज़्यादा रोल आता है. और फिर बॉन्डिंग भी जिस तरह होगी आपसे भी होगी, आपके हस्बैंड से भी, इंशाल्लाह खैर से. और फिर जो है ना, आपके आते हैं इख्तलाफात, कि आप, जैसे मैं अपना भी बताऊँ, मतलब हम वो वाले हस्बैंड की बात कर रहे हैं जो कोऑपरेशन देते हैं, उसमें भी ये होता है कि बहुत सारी जगह आप कुछ और चाहोगे और वो कुछ और चाहेंगे, फिर भी आएगा. फिर उसका तरीका क्या होता है कि आपने
सबसे पहले अगेन अपने आप को एजुकेट करना है, फिर आपने अपने हस्बैंड को लॉजिकली एक्सप्लेन करना है कि मैं ये क्यों करना चाहती हूँ और ये नहीं किया तो इससे क्या होगा. मतलब मैंने जब पॉजिटिव डिसिप्लिन पढ़ना शुरू किया, उससे पहले भी कोई हम बहुत कोई नेगेटिव डिसिप्लिन प्रैक्टिस नहीं कर रहे थे, बट नबील वॉज लाइक वेरी लीनियंट विद द किड्स कि अगर कुछ भी मना करना है ना तो वो मैंने करना. तो मैंने उनको ये समझाया जैसे कि अगर मैं अंदर हूँ किचन में कुछ, तो ही जस्ट यू नो ओके मामा इज़ डूइंग दिस यू नो. तो मैंने कहा विथ टाइम यू नो उसके माइंड में वो एक डर सा आ जाएगा कि अच्छा मम्मा आती हैं तो ये फन पार्ट ख़त्म हो जाता है. इफ़ ही इज़ टचिंग द डेकोरेशन प्लीज यू कैन टेल हिम कि यू नो ये ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ना हमेशा मैंने ही करनी है, आप भी कर सकते हैं और आपको भी करना चाहिए और उसी मोमेंट में करना चाहिए जब वो हो रहा है तो. मैंने कहा वरना वो एक ना चाहते हुए भी ना गुड कॉप बैड कॉप सिचुएशन हमारी बन जाएगी. क्योंकि फिर खैर ही अंडरस्टूड. तो अगर अगर आपका जिनके वही आपने का कोऑपरेशन नहीं है हस्बैंड की, वो भी ये कर सकते हैं कि आपने आपको एजुकेट करें और फिर एजुकेट और कम्युनिकेट लॉजिकली लॉजिकली एक्सप्लेन करें, क्योंकि हस्बैंड्स को लॉजिकल एक्सप्रेशन चाहिए, वो ये इमोशनल उसमें नहीं आते बिल्कुल. आपने तो आप उसको रिसर्च के साथ प्रूव करके बताएं कि अच्छा ये चाइल्डहुड ट्रॉमास होते हैं, ये इसका इफेक्ट होगा, अगर ये चलता रहा तो उससे ये होगा. एंड मे बी समटाइम्स यू नो योर हस्बैंड कैन आल्सो हैव वेरी लॉजिकल बिल्कुल पॉइंट्स, तो आपको उस पे भी जरा दिमाग खोलना होता है कि मे बी ही इज राइट अबाउट दिस. वेलकमिंग आप उस पे रहें कि अगला भी सही कह सकता है, जरूरी नहीं है कि मैं माँ हूँ तो आई नो द बेस्ट. ऐसा नहीं होता. आजकल के फादर्स में तो ज्यादा ही ममता है, मुझे लगता है कि मदर्स में कम ममता है. मतलब मैं जरा सा वो कर भी दूँ बट नबील जो है उनकी बिल्कुल वो रहती है कि नहीं. तो मुझे लगता है आजकल के फादर्स ऑपोजिट हो गया. हमारी जनरेशन में जरा फादर्स वो होते थे, आजकल के फादर्स ज्यादा वो है, मदर्स ज्यादा डिसिप्लिन की तरफ रहती है पढ़ाई में भी या जो भी है, क्योंकि फादर्स बेचारे वैसे इतने लीनियंट है तो उस पर फिर क्या. बट आई ऑल्सो फील लाइक जो हमारी जनरेशन के जो बॉयज़ थे ना, दिस इज़ अ कम्प्लीटली अदर टॉपिक, आई एम जस्ट रैंडमली ब्रिंगिंग इट अप. उनके ना अ लॉट ऑफ देम हैड रियली बैड रिलेशनशिप्स विद देयर फादर्स. सो वो जो उनका वो है ना कि दे डोंट स्ट्रिक्टनेस की वजह से, या लाइक वो जो डैडी इश्यूज नहीं होते बिल्कुल, वो बहुत ज़्यादा लड़कों को थे, एंड दे डोंट वांट के अब उनके बच्चों में वो आए. पता है आप यकीन करें बच्चियों के फिर अच्छे रिलेशनशिप्स थे, बिल्कुल, बिकॉज फादर्स आर नॉट स्ट्रिक्ट विद द डॉटर्स, दे स्ट्रिक्ट विद द सन्स, थोड़ी डैमेज्ड रिलेशनशिप, क्योंकि ये जो वही कॉन्सेप्ट था ना कि कंट्रोल में रखो वरना ये खराब हो जाएगा. लड़के को दो लगाओ और दो लगाओ से ज्यादा मुझे लगता है कि एक रोब जो इमेज होता है ना कि फादर का रोब होना चाहिए, फादर का डर होना चाहिए लड़कों पर, वरना लड़के तो बिल्कुल ट्रैक से बाहर हो जाएंगे. तो ये जब रहा ना, उससे क्या हुआ कि उनकी कम्युनिकेशन में गैप आई, उनके रिलेशनशिप खराब हुआ, वो डिस्टेंट हो गए, तो वो फिर रो भी रह गया और वो रिलेशनशिप तो रहा नहीं. रिलेशनशिप तो ये मुझे लगता है कि पिछली जनरेशन में ये मसला, इसलिए हमारे जो आजकल के जो फादर्स हैं वो बॉन्डिंग कर रहे हैं अपने बच्चों के साथ, ताकि कल को कोई प्रॉब्लम हो तो वो बाप के पास नहीं आएगा तो किसके पास जाएगा यार. मतलब सही बात. तो यही हमें ओपन स्पेस अपने बच्चों को देनी है कि हमें उनकी सिक्योर स्पेस बनना है, मदर और फादर दोनों को, कि अगर बच्चे को कोई मसला है तो पहला इंसान जो उनके दिमाग में आए वो हम आने चाहिए. तभी तो वो करते हैं, फिर वो दोस्तों में जाते हैं, फिर दोस्त मजीद मिसगाइड कर देते हैं कभी. तो उनके लिए तो सबसे देखें, सबसे जो आपका बेहतरीन रिश्ता होता है पूरी दुनिया में, जो सबसे खालिस रिश्ता है, वो आपके माँ बाप हैं, और आप उन्हीं की गाइडेंस से महरूम रह जाते हैं इस सख्ती की वजह से, कि जो सख्ती का पर्दा आ जाता है बीच में, तो वो नहीं आते कि पता नहीं क्या कहेंगे अब्बू या क्या करेंगे अब्बू. वो जो एक और माएँ भी डरा रही होती है ना, तुम्हारे अब्बू आ जाए, मैं बताती हूँ. सच अ थिंग इन आवर पास्ट. मदर्स बहुत ज़्यादा डराती हैं ग्रेड्स को लेके, हर चीज़ को लेके, कि तुम्हारे ग्रेड जैसे ना आए ना तो तुम्हारे नाराज हो जाएंगे. अब तुम देखना क्या करें, इतना बड़ा विलन बना दिया बाप को, तो रिलेशनशिप तो क्या ही बनती नहीं, बन ही नहीं सकती. हाँ, तो मदर्स का काम होता है ज़रा उनको कनेक्ट करें और वो और डरा रही होती है. खैर उनका भी यही होता है कि चलो डरेंगे तो फिर बेहतर रेज होंगे. और डर से किसी की भलाई नहीं होती. और ये डर का तो होना ही नहीं चाहिए बच्चों के दिमाग में ना, ये जो इससे डरा रहे हैं या उससे डरा रहे हैं. डर तो बिल्कुल एक नेगेटिव चीज़ है. और अगर आप अपने बच्चों को डराते हैं ना जिन बाबा से और इससे उससे, ये प्लीज़ ये तो बिल्कुल छोड़ दें करना. This is also actually लोग ये भी करते हैं. I've seen it myself. यार माँ डरा रही होती है कि ये मत करो, ये जिन बाबा आ जाएगा या डॉक्टर इंजेक्शन लगा देगा. अच्छा, भाई क्यों इंजेक्शन? बिल्कुल डॉक्टर वाले पे आने लगी कि आपने पहले सारी जिंदगी डॉक्टर से डरा दिया, फिर जब डॉक्टर के पास ले जाना पड़ेगा ना तो अब बच्चा जीखे मार रहा है. क्यों? वो तो वैसे ही इतना तंग करते हैं ऊपर से. आपने डरा दिया, आपने बोला कि डॉक्टर तो है ही इविल, तो आप कह रहे हो हम डॉक्टर के पास भेजेंगे, डॉक्टर के पास भेजेंगे. अब जब आपने डॉक्टर के पास लेके जाना है तो बच्चा कैसे कोऑपरेट करेगा? जीरो कोऑपरेट करेगा. हाँ, कोऑपरेट करेगा कि ये तो इंजेक्शन लगा देंगी, चुप करके बैठ जाओ वरना ये बाजी डाल देंगी. आपने उनको ये बता दिया कि ये तो चीज़ है ही,
खराब गलत स्केरी बैड नेगेटिव तो वो तो व्हाई विल दे कोऑपरेट ओवर समथिंग दैट्स नेगेटिव बिल्कुल दे विल फील लाइक दे आर बीइंग पनिश्ड फॉर विजिटिंग द डॉक्टर यू हैव बेसिकली प्रिपेयर्ड हिम कि अब तुमने कुछ गलत करा आप डॉक्टर के पास जाएंगे दिस इज योर पनिशमेंट तो वही वाली बात है कि वी नीड टू अब मतलब ये छोड़ दें डराना डरोना बच्चों को कोऑपरेशन गेन करें और एक्सप्लेन करके चलें जो भी चीज़ है कि तो जब वही बात है ना कि जब आपका कनेक्शन होगा ना तो आपको ये सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको कोऑपरेशन खुद ही मिल जाएगी कनेक्शन के बाद करेक्शन काम करती है मैं वही वाली बात है मैं किसी ऐसे इंसान की बात नहीं सुनूंगी जिसका मेरे साथ कोई ताल्लुक नहीं है जो बस मुझे खाना खिला देता है मेरे कपड़े बदल देता है मेरे सारे काम कर देता है लेकिन मुझसे बात नहीं करता वो तो कोई रोबोट भी कर दे यार तो वो सब कुछ कर देता है तो बस मतलब माँ ये समझती है ना कि अजीम कुर्बानी दी है हमने और केयर गिविंग का जो काम करती हैं बिल्कुल ठीक है वो एग्जॉशन होती है आपको भी पता है मुझे भी पता है कि वो थकाते हैं काम सारा दिन जो मुसलसल चल रहे होते हैं ना वो हम रियलाइज़ नहीं कर रहे होते बट वो पूरे दिन की ड्यूटी बन जाती है उसके बाद आपको चाहिए होता है ब्रेक तो वो ब्रेक आप ले लें और मैं इसके भी बड़ी एडवोकेट हूँ सेल्फ लव और ब्रेक्स की ये जो मी टाइम ब्रेक्स होता है ना ज़रूरी नहीं आपने एक घंटा स्पा में जाके बैठना है आप 15 मिनट अलग बैठ जाएं और ब्रीदिंग प्रैक्टिस करें और ये जब इस तरह की सिचुएशंस आती हैं ना जब ये स्ट्रेसफुल सिचुएशंस होती हैं तो आप नेचुरली ब्रीद नहीं कर सकते आप बिकॉज यू विल नॉट रिमेंबर कि अच्छा अब मेरे बच्चे को गुस्सा आ रहा है मुझे गुस्सा आ रहा है मैंने ब्रीद करना है तो आपने रेगुलेट करना जो है ना वो अपने फारिग टाइम में सीखना है यू हैव टू प्रैक्टिस इट बिल्कुल ताकि वो फिर नेचुरली आपको पता होगा कि अच्छा मुझे गुस्सा आ रहा है मेरा यू हैव लर्नड इट ना हमारी मदर्स का ना मुझे लगता है 80% माओं का मसला यही है कि उनको रेगुलेट नहीं करना आता और यही भी अगेन पुअर पेरेंटिंग का मसला है कि रेगुलेशन इमोशंस को जब दबाया जाता है ना कि रो मत क्यों रो रही हो तो रेगुलेशन तो बहुत ही दूर रहेगी ये जो बच्चों को रोने से मसला होता है ना हमें कि जब बच्चा रो रहा है हम फौरन डिस्टर्ब हो जाते हैं चुप हो जाओ क्यों रो रहे हो कमरे में जाओ मतलब क्या है अगर रो रहा है रोना इज नॉर्मल रोने दो उसको हमें ये होता है कि बस रो ही नहीं जिद्दें पूरी करना जो बच्चे की होती है ना कि मेरा बच्चा बहुत ज़िद्दी है तो वो ज़िद्दी इसलिए क्योंकि आप जिद पूरी कर रहे हैं उसकी जिद छोड़ दे पूरी करना क्या करेगा रोएगा तो रोने दे उसको कहें इट्स ओके आई नो यू आर अपसेट इट्स ओके टू फील अपसेट बट वी कैन नॉट डू दिस हां बट हम ये नहीं कर सकते बड़े प्यार से उसको कहें एम्पैथाइज करके उसको पता हो यार माँ महसूस तो कर रही है ना एक तो आपने टॉय भी नहीं दिया ऊपर से आप रोने भी नहीं दे रहे ऊपर से आप गुस्सा भी कर रहे हैं मतलब आप उससे उसकी मर्जी भी छीन रहे हो फिर कह रहे हैं अब तुम इस चीज के बारे में सैड भी नहीं हो सकते बिल्कुल हाँ मतलब खुश हो अब तुम खुश हो कि मैंने तुम फील करने की आजादी दे दो यार उसको फील करने दो इट्स ओके हां इट्स ओके टू फील अपसेट मैं आई सोचे कि आपसे आपके कोई चोरी करके ले जाता है और फिर आपको कहता है कि रो क्यों रही हो रोने की क्या बात है थप्पड़ मार के चले आपको कोई डांट के चला जाता है पेट जुमला है और फिर आपको क्यों रहे हो और फिर कहे कि अब तुम हंसो तो मैं कोई डांट के गया है लेकिन तुम जो है ना जाओ और बस तुम व्हाट्स देयर टू क्राई फॉर मतलब ये तो पेट जुमला है मैं इतना सुनती हूँ मॉल्स में हर जगह कि क्यों रो रहे हो कि रो क्यों रहे हो आपने आइसक्रीम नहीं दिलाई तो अब रोने तो दे दो ना यार मतलब रोना तो उसका ठीक है आइसक्रीम नहीं दिलाई मैं ये बिल्कुल नहीं कहती पॉजिटिव डिसिप्लिन का हर केस ये मतलब नहीं है कि हर बात बच्चे की मान के चलनी है बट इट्स हाउ यू अप्रोच इट या आपको हैंडल करना आना चाहिए आपको अपनी बात मनवाने के लिए ना बच्चे के लेवल पर बैठ कर उसको बात समझानी आनी चाहिए बच्चे को पता होना चाहिए कि ये आइसक्रीम नहीं मिल रही क्योंकि मैंने इतना मीठा खाया हुआ है और मेरे दांत खराब हो जाएंगे जब उसको ये अंडरस्टैंडिंग होगी ना वो आइसक्रीम नहीं मानेंगे हमारा मसला है हम मना करते रहेंगे नहीं खाने विदाउट लॉजिक विदाउट कॉन्सिक्वेंसेस और बच्चे को और समझ आती है बल्कि आप जो कॉन्सिक्वेंस बताओगे वो होगा कि जिन बाबा आ जाएगा अनरियलिस्टिक और वो ग्रो अप होगा उसको समझ आ जाएगी देयर इज नो जिन बाबा एंड यू नो देयर आप एक्चुअल बात बताओ आप बिल्कुल एक तो कभी भी बच्चे को ना प्रॉमिस करके ना तोड़ो और दूसरा झूठे ये जो है ना ये चीजें ये करना छोड़ दो कि ये जिन बाबा आ जाएगा और ये उसको पता ही नहीं आता जिन बाबा पता चल जाएगा उसको योर वर्ड लूजेस क्रेडिबिलिटी बिल्कुल आपने कॉन्सिक्वेंस हमेशा वो रखना है जो उसको पता है कि होगा और जब आपने कह दिया ना बात तो आपने वो तीर से निकला कमान जो है ना वो पूरी करनी है चाहे वो प्रॉमिस हो चाहे वो कोई कॉन्सिक्वेंस हो या कुछ भी हो ताकि आपके वर्ड्स में ना वैल्यू हो उसको पता हो मेरी माँ ये बात कह रही है ना तो मेरी माँ ने करनी है बजाय ये कि वो बच्चे जो है ना वो कंट्रोल माँ बाप को कर लेते हैं बच्चे के वेरी स्मार्ट क्योंकि उनको पता होता है मैंने पहली चीज रोना है दूसरी चीज मैंने और रोना है तीसरी चीज मैंने लेट जाना है फ्लोर पर फिर ये कैसे नहीं दिलाएंगे और मैं बताऊं दिला देते हैं पेरेंट्स जिद का ये है कि आपने जितनी माननी है ना वो उतनी मल्टीप्लाई करती है तो ऐसा नहीं होता कि आप जिदें आज मान रहे हैं अपने 2-3 साल के बच्चे के साथ और आप समझ रहे हैं आगे जाके वो ठीक हो जाएगा नहीं इट स्टेज जो आपके अर्ली ईयर्स है ना
वो आपकी हैबिट्स बनाते भी हैं और हैबिट्स जो हैं वो आपकी सारी ज़िंदगी फिर साथ चलती हैं, फिर वो हैबिट्स ख़त्म नहीं हो जाती, इरेज नहीं हो जाती. तो उनका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है अर्ली ईयर्स का बच्चे की ज़िंदगी में. तो आपका इंटरेक्शन जो है ना वो बड़ा सोचा समझा नापा तोला होना चाहिए. इस तरह नहीं होना चाहिए कि आपको कुछ पता ही नहीं है और आप, मसला ये है कि हैंडल नहीं करना हो रहा होता 80% ऑफ द सिचुएशंस में. और हमें अपने आप से डर लग रहा होता है ना, पैनिक कर जाते हैं. हमें अपने आप से डर लग रहा होता है ना कि वो रो रहा है, चीख रहा है, मैं मार ना दूँ, मैं गुस्सा ना कर दूँ, कि दे दो बात ख़त्म करो. ठीक है, आप दे भी दें बहुत सारी, मैं ये नहीं कह रही बिल्कुल उसकी ज़िंदगी में आप विलन बन जाएं, पर आप वही वाली बात है ना, चूज़ योर बैटल्स. आपको पता होना चाहिए कि कहाँ तक अलाउ करना है, कितना अलाउ करना है. और स्क्रीन टाइम का भी यही है कि एक हद तक दें, ये नहीं कि बच्चे सारा दिन स्क्रीन देख रहे हैं. अब मोबाइल्स का ट्रेंड है कि आप बच्चों को मोबाइल्स पकड़ा देते हैं, उसके तो मैं बहुत अगेंस्ट, क्योंकि बच्चे के हाथ में आप मोबाइल फ़ोन दे रहे हैं और फिर कह रहे हैं कि उसको एडिक्शन ना हो. हमसे छुटता है मोबाइल, मैं लिटरली इंस्टा अनइंस्टॉल कर देती हूँ लाइक फॉर 2-3 डेज जब मुझे लगता है ना इट्स गेटिंग टू मच. हमें पता है हमारे लिए नुकसान है, हमारे लिए क्या नुकसान नहीं है. बच्चे को तो पता भी नहीं है, उसको तो पता भी नहीं है. तो हमें एडिक्शन है, तो फिर एक बच्चे को कैसे एडिक्शन ना हो, उसके हाथ में वो चीज़ दे ही ना ना जिसके बाद उसको छुड़ाना मसला हो. जब भी कोई मुझे कहता है ना कि उसको ये आदत पड़ गई, तो ये आदत पड़ी कैसे, आप वो आदत डालें नहीं ना, उस रास्ते पर लेके ना जाएं जहाँ चलाना नहीं है, उस रास्ते पर लेके जाएं जहाँ चलाना है. तो शुरू से ही ज़रा नपा तोला चलें, ताकि फिर बाद में आदतें छुड़ाना एक बड़ा मसला होता है. सही, वी स्पोकन फॉर 1 hour 10 minutes एंड वी हैड, यस वी आई थिंक हैड अ वेरी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन. बहुत सारी लर्निंग आई थिंक फॉर लॉट ऑफ पीपल, लाइक यू सेड, बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं है इस चीज़ों का. तो पता नहीं मैं नोटिस नहीं करी थी, हिली जुली तो मैं हूँ. लेट्स होप दैट अ लॉट ऑफ पीपल कैन गेन अ लॉट ऑफ नॉलेज फ्रॉम दिस. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, टेकिंग आउट द टाइम फॉर दिस, टॉकिंग टू यू, बहुत मजा आया. एंड थैंक यू सो मच फॉर ट्यूनिंग इन टू दिस एपिसोड ऑफ हैप्पी चिर्प. प्लीज लेट अस नो इन द कॉमेंट्स व्हाट यू थिंक अबाउट positive discipline and all these thoughts that we talked about on parenting. It's also good if you share your experiences, because jab aap share karte hain, everybody learns from them. So we'd love to read those comments, and don't forget to like and subscribe, and I'll see you again next time. Allah Hafiz.